From the Center for Educational Research, this guest lecture as part of our guest lecture series that we do throughout the year. And today I'm extremely privileged to welcome our most esteemed resource person, Professor Kaushal Kishore, who is a professor at the Central University of South Bihar. Before I welcome him, I would like to introduce him to our students and teachers who are participating in today's guest lecture. So Professor Kishore joined the Central University in 2016 as a professor and has a background in political science, a master's in education and a PhD in education. He has over 15 years of teaching experience at various levels, both at the UG and the PG level, and has also been conducting research at the PG level. He has participated in numerous international and national conferences, over 50 of them, and has also participated and published papers in various renowned national and international journals, and is a well-known author and publisher with over 4 books to his credit. He has also held various positions throughout his career, as currently he is the Dean and Head of the School of Education at the Central University of South Bihar. And he has held various positions as a proctor, as an academic coordinator, in charge of examinations in the university, and has also been on the editorial board of various academic journals. And in fact, one of the members of the National Executive Committee of the Indian Association of Teacher Educators, which is one of the oldest professional bodies of teacher education in the country. It is with great honor and privilege that I welcome you, Professor Kishore, to deliver this guest lecture to our college. And I'm sure that your association with us today shall go a long way. And also we would like to associate with you on various other projects and activities in the field of teacher education, because being an autonomous college, we are free to collaborate with other academicians and other institutions on issues of teacher education. So maybe we could do a research project together. Maybe we could have a co-teaching development module for some topics that are common to both of us. And we could always associate you through a number of bodies and activities of the college, which keep on happening. So it is indeed a matter of privilege to be connected with you. And for that, I would like to thank Dr. Nishtha Rana for taking the initiative and for connecting with you today. I would also like to welcome Dr. Mool Raj, who is the head of the department of the PG Department of Education, faculty members of the PG department, the head of the UG department, Dr. Ronika Sharma, and Dr. Monica Bajaj, the deputy head of the UG department, along with their faculty members, and all the students of the PG Department of Education from the MMed and the MA programs. I'm sure that today's interaction will be a very fruitful interaction, and the topic that has been chosen by Professor Kishore is also a very pertinent topic, is various errors in the field of educational research. And these we should be aware about, because all of us at some point or the other are conducting research or doing dissertation or writing some paper or pursuing our thesis. So this would go a long way in helping us in understanding this very, very important concept. So not coming between you and the speaker, I once again welcome him and thank him for joining us and for delivering the guest lecture today. I'll request Dr. Nishtha Rana to take things further. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you, Professor Adit Gupta, sir. Now I request Professor Kaushal Kishore, sir, to deliver the lecture. Sir. Thank you, Dr. Rana. Very good afternoon to everyone. Am I audible, Dr. Rana? Yes, perfect. Yes, sir. You are very much audible, sir. So, thank you, MIR College of Education, team, College of Education, Dr. Nishtha Rana, Dr. Adit Gupta, and
Very good afternoon to Dr. Moonraj and dear participants. Dr. Rana, before I start, may I understand the constitution of the group? Yes, sir. Sir, we have students of M.Ed. Third semester and M.A. third semester and faculty of PG department and UG department, B.Ed., B.Ed. Special Education and M.Ed. faculty, M.Ed. and M.A. faculty. Okay. So most of them are PG students in education. Yeah. Okay. Yes, sir. And second thing, what should be the medium of discussion? Should be English or Hindi or bilingual? Mainly it should be in English, but it can be bilingual also. Okay, so all your participants are comfortable in English? No problem with that? Yeah, no problem, sir. You can use any mode that you want. Okay. Be as comfortable as possible, no problem. Thank you. That's the beauty of Jammu. So, I would be much comfortable if some of the participants may start their camera sometimes, not all the time, and give me a verbal cue or verbal feedback so that I may understand that, okay, all the participants are involved and they are learning with me. Right. Okay. So, nowadays the world style of media is in terms of camera, mic, and class bunk. So, dear participants, you can no need to turn on your mic if not required, but verbal expression or facial expressions can give me thumb up or anything else so that I may decide to go ahead or complete some concept. I think, sir, your picture is stuck. Your picture is stuck and your voice is cracking, so we are not able to hear properly. I think probably he needs to disconnect and connect again. Just see if the connection is stable. Dr. Nishtha, अभी मेरी वीडियो और जी जी आ रहा है सर जी सर ओके आई स्विच टू आ रहा है सर आ रहा है अभी क्लियर है थैंक यू आई स्विच टू अनदर नेटवर्क सो आई थिंक इट विल वर्क नाउ राइट सर यू आर म्यूट सर म्यूट यस So, I'm extremely sorry. I might admit it myself deliberately. There was some clashing of some time, some guests, unexpected guests, and my the schedule. That's okay. Dr. Rana. So, anyways, now I'm here. Today's discussion, which we are going to have, is related to a concept in educational research or any behavioral research which we encounter, though in Indian scenario most of the time we ignore them. We simply say my data is perfect, my sampling is perfect, I did simple random sampling, I used perfect statistics, so my results are quite reliable. But that's not true. By saying that my sample is simple random sampling, it doesn't turn into simple random sampling. The fact is that in behavioral sciences, particularly in education, in Indian scenario, are most of the experiments, if I say that more than 99% experiment, it's not exaggeration. Some people might feel hurt, but the point is that most of the experiments in education are invalid
because we are not using appropriate statistics, we are not using appropriate sampling. So it creates, it's because of different errors. And note one interesting thing, that when I'm saying term error, it is not mistake. Mistake is when we are claiming that my sample is simple random sample and I am using statistics accordingly. Then I am doing a mistake. I am committing a mistake. Mistake I can control if I use proper techniques, proper methodology. But errors are not in my head. I can minimize them. I should, one should try to minimize them. And even if there are research errors, we should consider them as it is. We should right. quote them. We should right. accept them and treat accordingly. Right. Errors is not your fault. When I say that, okay, today I'm feeling that this government is good. Tomorrow I might feel this government is bad. Today right. I'm very happy with government machinery. My attitude is positive towards government organizations. Tomorrow I might have a different experience and my attitude might change. And if there is a difference in data, if there is a difference in scores of my attitude scores, it is a by chance, it's a natural phenomenon. It's not a problem of your tool. And there are so many things I will come gradually in this session, that these all are due to behavior, because human behavior is quite complex. It's not easy to understand. It's not easy to quantify everything perfectly, as we can do in exact sciences or natural sciences sometimes. Though errors are also there, that nothing is 100% perfect, but when we compare exact sciences like physics and chemistry to these behavioral sciences like education, psychology, sociology, etc., then we see that proportion of errors, the ratio of errors, the quantity of errors is quite high in these sciences. And that's simply because of, you take an example, if you want to understand the chemical composition of your salt, natural salt, NaCl, it's NaCl, either you take 1 milligram of this, or you take 1 kilogram of it, you take it in Jammu, you take it in Delhi, or you take it in US, the chemical composition, the structure is same. There is no fluctuation. But if you want to say that what people think in Jammu, what people think in Jammu's this city, what people think in Jammu's this area, this locality, what people think in Jammu's another locality, the ideology, the thinking, and many things may change. Not with the, when you change, when you move from one group of people to another group of people, it is also when you, within a person, as a person, you collect, you ask something, and after a gap of time, you ask same questions again, you might find a different data. So this fluctuation, this complexity of behavior is a big challenge in behavioral science. So, and this is not a problem of a researcher. This is not a problem of, this is quite natural with the subject which we are dealing with. So we must accept that and we must go ahead accordingly, that we are having errors. That is not my fault and we will go ahead. So today we will be talking about different errors, various errors, which we deal and most of the time we ignore in our educational research or behavioral research. The types of errors which I am going to cover today's session, which I am planning, it will depend on your feedback as well, if your response as well, if you can. I will try to cover standard error of measurement that we commonly know, SEM, sigma M, standard error of measurement. Then we will talking about standard error of difference. These are standard errors which we commonly use in using statistics. You use sigma D in a very popular test, t-test. T-test is one of the most popular tests in behavioral sciences. So in t-test, you use formula T is equal to M1 difference M2 divided by SED or sigma D. That SED is standard error of difference. So that is the second error which we will be talking about. And then we will be talking about
other errors that are type 1 error, type 2 error. So these four errors basically I will be focusing in today's session. Otherwise, in theory, you read about many other errors. There is sample concept of sampling error and many other errors we commonly use, but these are the errors which we commonly are fearful of. We, particularly the people who understand statistics, they create a kind of havoc. These are the errors, type 1 ho gaya, type 2 ho gaya, and people are always confused why this is happening, mere mein kaun se error hui, kaun si nahi hui. So I will be dealing with these concepts, what actually they are and how we can control them, how we should treat them in our research. First, before going ahead, let me understand. Let me understand from your side that have you ever heard the concept of central limit theorem? You can give me expression by writing in a message, or you can turn on your camera and then show me your expression. Have you ever heard the concept of central limit theorem? Okay, koi hai nahi yahan par kya? आप तो मैडम सर को एक्चुअली थोड़ा सा बता दे सर, एक्चुअली इन जे एंड के देयर इज अ 2G नेटवर्क, सो दैट्स व्हाई स्टूडेंट्स आर नॉट एबल टू स्विच टू देयर वीडियोस. However, but they can always switch to the mic. Okay, switch on the mic and then answer with a interactive with sir. Thank you. Yes, Nisha, Shakshi, unmute कीजिए अपने आप को, सर को आंसर कीजिए, सोनाली. Yes. दूसरी चीज और बताइए निशा, आप ये बता दीजिए, सैंपलिंग पढ़ी है आप लोगों ने? सैंपलिंग पढ़ी है? यस. सुदेश बता रही है, सैंपलिंग पढ़ी है? यस सर. ओके, तो यही से फिर बात शुरू करते हैं. सैंपलिंग जब आप पढ़ते हैं तो आप यू रीड कॉमनली टू टाइप्स ऑफ सैंपलिंग टेक्निक्स. वन इज प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग टेक्निक, अनदर इज नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग टेक्निक. इज इट सो? यस सर. ओके, इन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग टेक्निक यू गिव इक्वल चांस टू ईच एंड एवरी पार्टिसिपेंट इन द पॉपुलेशन टू बी सिलेक्टेड एज अ पार्ट ऑफ सैंपल. हर एक व्यक्ति के पास बराबर मौका है पॉपुलेशन में से सैंपल के रूप में चुने जाने का. वेयर एज व्हेन इट इज नॉट पॉसिबल यू गो फॉर नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग इन विच यू आर नॉट एबल टू गिव इक्वल चांस टू ईच एंड एवरीबडी टू बी सिलेक्टेड एज अ पार्ट ऑफ सैंपल. सो दैट टाइम यू से इट्स नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग. एंड ऑब्वियसली प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग गिव्स यू बेटर रिजल्ट्स देन नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग. व्हेन इट इज नॉट पॉसिबल फॉर यू टू गो अहेड विद प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग बिकॉज इट रिक्वायर्स more energy, more time, more efforts, then you move to non-probability sampling. But the first thing which you should note to avoid any kind of error and mistakes, if you are going ahead with non-probability sampling, don't claim it probability sampling. There is no issue with going with non-probability sampling. And we have better statistics for non-probability sampling. Issue occurs when we are having non-probability sample and we apply statistics which is actually based on probability sampling. Right. That is bigger challenge. That is bigger mistake. In fact, if you have non-probability sampling, then applying statistics based on non-probability sampling, it will give us better result. So there is no problem going with probability sampling or non-probability sampling. But if you have heard about the sampling, let me take an example. And a hypothetical situation. Suppose you should have, you all should have your notebook and pen paper with you so that you can draw that picture. Imagine, and I will also use my board that time. Suppose a situation, there is a large size, almost infinite population, and it is a homogeneous population.
okay, a large size, very big population of homogeneous elements. It's not heterogeneous. Homogeneous, it means everyone in this population is of equal characteristic. That way, any population of anything, any living thing or non-living thing, whatever you can imagine, but if you say homogeneous population, very large size, and you draw a sample from it. When it's non-living things or you are dealing with exact science, that time that sample would be, if there is other errors are controlled and other conditions are controlled, that sample would be the exact representative of that population. And that is the ideal theory, that is the theory of sampling. When you draw a random sample, you drew random sample of that population, large size sample, and large size, you understand the definition. If my population is homogeneous and I draw a simple random sample, then 30 is considered large size sample, 30 or bigger than, more than 30 is considered large size sample. Look, mind it, this size of sample, whether my sample is large or not, it is always contextual. It's not absolute. This standard of 30 sample size is not absolute. You cannot say to every sample it is 30 or more than 30, so it is a large sample. No, you cannot claim like this. When your population is homogeneous and you draw random sample, only then your sample of 30 or more than 30 is considered large size sample. Otherwise, it is in a heterogeneous population, if you draw a sample, sometimes sample of 35 is small sample. For example, if you want to conduct a research, what people of different state think about new education policy 2020. So at least you will take one person from each state, though that person will not be the representative of that complete state. But even if you take at least one person from a state, then size of 30 is small. It's not complete representative of the country. So that's why I said, it depends on the context when your sample size is considered good enough or not. I'm taking a hypothetical case when my population is homogeneous and I use simple random sample. So I draw a sample of large size 30 or bigger than 30. So hypothetically, that sample which I drew from the population must be the exact representative of the population. That is the theory of sample. But in real life, it does not happen because of, particularly in behavioral sciences, because of fluctuation, because of complexity of the behavior, that population, that sample is almost, I should say, never exact representative of the population. Okay, let me draw this thing, what I'm trying to say. Can you see this board? Yes, sir. Okay. So I said that suppose this is a population, infinite population, of homogeneous infinite population, and I drew one sample from it. I said S. This sample S is a random sample from this population. I calculated mean of this sample, and I said the mean of this sample is MS, mean of sample S. Okay? Then the population mean is MP, that is already given, though in real life situations, it is said that mean of population is known to God only. Nobody knows the mean. I will come to that point also. It's a very irony. Yes, sir. In general sense. So hypothetically, I'm saying that mean of population is MP. The sample which I drew from this population, the mean of this sample is MS. So according to theory, MS must be equal to MP. The mean of sample must be equal to mean of population. That is the theory. But in real life, as I said, because of fluctuations, because of other factors, because of sampling errors, it is not right. So. So there is a difference in MP and MS. And this difference is called, this difference is because of sampling error. And this difference is indicating the bigger the difference between MP and MS,
higher the sampling error. Less the difference between MP and MS, less the sampling error. So, jitna zyada dono ke beech mein difference hoga, utna hi zyada badi error hogi. Now, see. I take another case. I take one more sample from this population. To first sample, I am saying now S1. So, the mean of first sample is MS1. Now, I took another sample, random sample, large size sample, MS2. S2 is the sample and mean of this sample is MS2. Again, according to theory, MS1 should equal to MS2, should equal to MP. Again, according to theory. Now, what did I do? I said, out of this large size population, I took n number of samples, which are equal size. All the samples are of equal size, and all the samples have been selected randomly. So, I'm simply writing, and I calculated means of all those samples. Simple. The first sample which I took is MS1, MS2, MS3, MS4, MS5, MSN. N number of samples. I took many samples from this population. Okay? Now I come to the central limit theorem. What does that theorem say? That theorem says that if you draw n number of samples, large size equal samples, randomly from a homogeneous big population, and then calculate means of all the samples, that is that I have written MS1, MS2, MS3, and MSN, and then you calculate mean of these means. Now I'm calculating mean of these means. So how will I calculate? I will add MS1 plus MS2 plus MS3 plus MSN up to and divided by N participant and divided by मैं इनका मीन कैसे निकालूंगा मैंने बहुत सारे सैंपल ये मेरे पास स्कोर हो गया एक MS1 है MS2 है MS3 है MS4 है इनका मुझको मीन निकालना है तो मैंने MS1 प्लस MS2 प्लस MS3 प्लस MS4 अप टू MSN सबको जोड़ा और मैं कितने से भाग करूं n से सर ओके गुड n से भाग करूं कौन है जिन्होंने बताया नाम बताइए नाम बताइए आंसर इज करेक्ट मेरे ख्याल में लिस्ट में नहीं बोलते चीटिंग है मैं ओके सो आई डिवाइडेड बाय फार्मूला नहीं पढ़ते बच्चों मीन का फार्मूला पढ़ते ना एम इक्वल टू सिग्मा एक्स अपॉन एन ये तो फार्मूला है वही मैं लगा रहा हूं सिग्मा एक्स मैंने सब एक्स को जोड़ दिया ये तो सारे एक्स हैं आंकड़े स्पोर्ट्स यही तो एक्स है आई डिवाइडेड बाय एन द थ्योरम सेज दैट व्हेन आई calculate mean of all these means. I'm repeating it. I'm calculating mean of all the sample means which I drew from this population. Then I get a mean which is equal to MP. Our MP is population mean. Actually, when you were drawing one sample and calculated mean, that was MS1, because of fluctuation, because of sampling error, MS1 was not actually exactly equal to MP. So, with the help of one sample, it was not possible for me to calculate population mean. When I drew another sample, MS2, because of fluctuation, it was also not equal to MP. But when we take many samples, बहुत सारे सैंपल मैं निकालता जाऊं, तो randomly जब ये इतने सारे सैंपल निकलेंगे, और फिर मैं इनका total करूंगा, तो ये एक दूसरे को जो डिफरेंस है उसको कैंसिल आउट कर देते हैं
कैसे, एक और एग्जांपल मैं लेता हूँ, इसी के केस में मैं लेता हूँ, मेरे पास एक पॉपुलेशन है जिसका मीन है एमपी और एमपी की वैल्यू है 100, कोई भी एक स्कोर है 100 उसकी वैल्यू। आई टुक फर्स्ट सैंपल एंड कैलकुलेटेड मीन, इट केम 90 बिकॉज ऑफ फ्लक्चुएशन, इट इज नॉट एग्जैक्टली इक्वल। अनदर सैंपल आई टुक, इट केम 700, बाय चांस इट माइट बी इक्वल टू, दिस इज बाय चांस गेन बिकॉज ऑफ फ्लक्चुएशन, इट माइट बी इक्वल टू द पॉपुलेशन मीन और इट माइट डिफरेंट फ्रॉम द पॉपुलेशन। Another sample, right. 110, another sample, 100, another sample, 120, another 80, and so on, I calculated. And when I add all of these, you calculate. This difference is covered by this. ये 10 कम था तो ये 10 ज्यादा है. This difference is covered by, ये मैंने deliberately ऐसा data बनाया है, randomly छोटा वाला. लेकिन actual में भी जब आप करेंगे, बहुत सारे sample निकालेंगे, long term निकालते जाएंगे, तो वो ये सिचुएशन आती है कि जो डिफरेंस है वो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा, एडजस्ट कर देगा, एंड देन वी कैलकुलेट एग्जैक्ट पॉपुलेशन। सो दिस इज द फर्स्ट पॉइंट, द थ्योरम सेज थ्री पॉइंट्स, दिस इज द फर्स्ट स्टेटमेंट ऑफ द थ्योरम व्हिच आई सेड कि अगर मुझको पॉपुलेशन मीन निकालना है तो आप बहुत सारे सैंपल निकालिए, उनका टोटल कर दीजिए, यू विल गेट द पॉपुलेशन। ये अलग बात है कि रियल लाइफ में हम ऐसा करते नहीं, थ्योरम पर बेस हमने फिर फॉर्मूले बनाए, वो हम अभी उसके बारे में बात करेंगे। थ्योरम थ्योरी होती है बताने के लिए कि कैसे बात बढ़ी है आगे, अदरवाइज इतना हमारे पास टाइम होता कि हम एन नंबर ऑफ सैंपल निकाल सकें तो हम पूरी पॉपुलेशन से डेटा कलेक्ट कर लेते, बात भी खत्म हो जाती। ओके, बिफोर गोइंग अहेड लेट मी ऑल्सो अंडरस्टैंड वन थिंग फ्रॉम योर साइड, हैव यू एवर हर्ड द टर्म डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स एंड इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स? Yes, students have studied that in, I think, so first semester. Descriptive statistics, inferential statistics. Okay. Yes. That's very good. Let me just simply recall this concept with one line. In descriptive statistics, when you collect data from the each and every member of the population, and then you calculate things using descriptive statistics, there is no concept of sampling in descriptive statistics. On the other hand, when it is not possible, when it is not feasible for me, not possible, feasible is a better term, when it is not feasible for me to collect data from each and every member of the population, then we actually take a representative chunk of the population, that is called sample. We collect data from the sample, calculate values for the sample, and draw inferences for the population. And this process is called inferential statistics. Right. The inferential statistics, all the inferential statistics which you read, the hypothesis testing, all other things, are actually based on this concept and central limit theorem. थोड़ा सा interesting है, इंडिया में पता नहीं क्यों central limit theorem syllabus में सामान्यता नहीं रखी जाती, otherwise आपकी सारी statistics आप की पढ़ते हैं वो भी इसी पर based है, आपकी सारी इस तरह की statistics सब इसी theorem पर based है, उनका origin इसी statistics इसी theorem पर हुआ है। चलो, खैर पहला काम हुआ कि उसने हमको population mean निकालने का काम किया। Second thing, this theorem says that the sample means which you calculated from this population, those were MS1, MS2, MS3 and MSN up to, if you put all these means to a graph, you will get a normal curve. There's just one more concept of the central limit. Have you ever heard the concept of normal curve? Normal probability curve, students? Yes. Yes, sir. Okay, that's very good. Do you know that normal curve is a bell-shaped curve? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. How do we draw normal curve? How does it get? How does it get shape? बेल शेप ये है, और ये जो नीचे वाली लाइन है जिसको आप सिग्मा में नापते हैं, इसको आप कहते हैं एक्स एक्सिस, को क्या बोलते हैं, एक्सिस, एक्स एक्सिस है ना, एक्स एक्सिस, जिसमें आप कहते हैं वन सिग्मा, टू सिग्मा, थ्री सिग्मा, ये ना, माइनस वन सिग्मा, माइनस टू सिग्मा, यही नापते हैं ना। सो दिस बेस लाइन इज कॉल्ड एक्स, यस सर, एंड दिस हाइट इज कॉल्ड
Ordinate. Y-axis is called ordinate. The height of normal curve at any point can be calculated in the ordinate. Y is equal to, there is a formula. Okay. The point is, ये जो हाइट है ये कैसे ड्रॉ होती है, मुझे किसी डेटा से, हमने कहा कि डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ये कैसे पता चलेगा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है, वो कैसे ग्राफ बनाते हैं हम नॉर्मल का, जो मैंने अभी कहा कि सेंट्रल लिमिट थ्योरम कहती है कि अगर आप एक पॉपुलेशन से बहुत सारे इक्वल साइज सैंपल निकालेंगे तो उन सैंपल्स को अगर आप ग्राफ पर रखेंगे तो नॉर्मल कर्व। ध्यान देना एक चीज, अगर मेरा सैंपल एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेटिव होता अपनी पॉपुलेशन का, एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेटिव होता, कोई फ्लक्चुएशन नहीं होती, कोई एरर नहीं होती, तब कैसे बनता ग्राफ। ये है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस, एक्स वाई, और मान लीजिए पहला सैंपल मेरी पॉपुलेशन का मीन है 100, तो मैंने रखा 10, 20, 30, ऐसे करके कहीं 100 यहां रखा, ऐसे बनाते ना ग्राफ, 100 यहां रखा, पहला सैंपल मैंने लिया, यहाँ सैंपल है सैंपल 1, 2, 3, 4, 5, 6, ऐसे सैंपल है, पहला सैंपल लिया उसकी वैल्यू आई 100, दूसरा सैंपल लिया उसकी वैल्यू आई 100, तीसरा सैंपल 100, चौथा 100, पांचवा 100, छठा 100, स्ट्रेट लाइन, ये मुझको ग्राफ मिलता है। लेकिन थ्योरम कह रही है व्हेन यू ड्रॉ सो मेनी सैंपल्स इट इज नॉट अ स्ट्रेट लाइन, इट इज अ नॉर्मल कर्व। It means the fluctuation in the samples is in such a way that when we draw graph with the help of this, these values, it is normal curve. What does it mean? How we draw? The sample one, I took, I found 100, I keep it here, another value, you go with this curve. In normal curve, you remember this is minus sigma, this is plus sigma. Yes? Yes. Then 1 sigma, 2 sigma, 3 sigma, minus 1 sigma, minus 2 sigma, minus 3 sigma. This is the base of normal curve. Yes, sir. Yes, sir. It means the values which are greater than mean are to the right to the mean. जो values mean से ज़्यादा होंगी वो right जाएंगी mean के, तभी तो plus में गई। Plus one sigma का क्या मतलब है? Mean plus one SD. वो value one sigma पर जाएगी। Two sigma का क्या मतलब? Mean plus two SD. यानी कि अगर किसी group का mean है 100, SD है 10. Then mean plus 1 SD का मतलब कितना हुआ? 110. Yes, 110. निश्चित आवडा में फिर चोरी की. 110. If it is 2 sigma plus 2 sigma, it means mean plus 2 sigma. 100 plus 2 multiplied by 10. So mean 100 plus 20, 120. If it is minus 1 sigma, तो कितनी वैल्यू होगी? Z स्कोर में आप पढ़ते ना कैलकुलेशन में, दिस वुड बी एम अपॉन सिग्मा। यस 90, यस 90, गुड, सुदेश ने बताया। ओके, इट मींस अगर मीन 100 है मेरी पॉपुलेशन का, तो जो भी वैल्यू 100 होगी वो यहां रखूंगा मैं मीन पर, जो वैल्यू 100 से ज्यादा होगी उसको राइट में रखता चला जाऊंगा, जो वैल्यू 100 से कम होगी उसको लेफ्ट में रखता चला जाऊंगा। तो मैंने पहला सैंपल लिया, राइट, हाइपोथेटिकली पहला सैंपल निकाला, पहले सैंपल की वैल्यू आई नहीं तो मैंने यहां रख दिया, दूसरे सैंपल की वैल्यू आई 100 यहां रख दिया, तीसरे सैंपल की वैल्यू आई 110 यहां रख दिया, चौथा सैंपल फिर से 100 आया इसके ऊपर रख दिया, पांचवा सैंपल 120 आया यहां रख दिया, छठा सैंपल 100 आ गया फिर से, फिर यहां रख दिया, सातवां सैंपल 80 आया। अब ऐसे आप सैंपल्स की वैल्यूज रखते जाइए जो जहां हो, आप पाएंगे कि कुछ टाइम बाद ये ऐसे हो जाता है, एक दूसरे के ऊपर रखते जाइए, पाइल ऑन करते जाइए, ये एक्चुअली
जब आप बनाएंगे तो ऐसे आता चला जाएगा. Yes, sir. It means the maximum samples are will be value 100. वैसे भी कॉमन सेंस कहता है कि जो मीन होगा किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन में मैक्सिमम वैल्यू उसी के आसपास तो होंगी, तभी तो मीन बना. इलेक्शन कौन जीतेगा? जिसको मैक्सिमम वोट मिलेंगे. किसी ग्रुप का मीन होना मतलब गांव का सरपंच होना. यस सर. सरपंच कौन बनेगा? जिसके साथ ज्यादा लोग होंगे, इसको ज्यादा वोट होंगे. यस. तो मीन की जो वैल्यू होगी मैक्सिमम वैल्यू उसके आसपास होती है तभी तो मीन बनता है. तो यहाँ भी जो मीन है 100, इसका मतलब मैक्सिमम सैंपल्स की वैल्यू 100 के आसपास होगी. जितना 100 से दूर होते जाएंगे उतनी संख्या कम होती जाएगी. ऐसे लोग जो सरपंच के ध्रुव विरोधी हैं उनकी संख्या कम है. ओके. तो वो दूर होते चले जाएंगे सरपंच. एंड दिस इज द कांसेप्ट ऑफ एनपीसी. एनपीसी में जो वैल्यू मीन से जितनी दूर होगी वो उतनी कम होती जाएंगी संख्या में और दूर होती चली जाएंगी, चाहे वो नेगेटिव साइड में हो चाहे वो पॉजिटिव साइड. इसका मतलब है कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बनता ही तभी है जब मैक्सिमम वैल्यू मीन के आसपास होती है. इसीलिए तो आप देखते हैं कि मीन से एक सिग्मा ऊपर एक सिग्मा नीचे, -1 सिग्मा 2+1 सिग्मा 68.26% वैल्यूज हो जाती है. आउट ऑफ 100% पीपल 68.26% पीपल सिर्फ और सिर्फ 1 सिग्मा के डिफरेंस के अंदर होते हैं. मैक्सिमम कंसंट्रेशन ही अराउंड मीन. ओके. सो the NPC, this central limit theorem says, when you draw so many samples randomly from this population and you put these means on a graph, you find a normal curve. First thing. Second thing, if you calculate mean of these sample means, you get population means. इसका मतलब है कि जो normal curve बन रही होगी उन means से, उनका जो mean होगा, वही तो population mean है. इस line को जरा फिर से समझिएगा. हमने कहा कि सैंपल के मीन्स से आप पॉपुलेशन का मीन निकाल सकते हैं. सैंपल्स के मीन्स का मीन पॉपुलेशन मीन होगा. और नॉर्मल कर्व जो बनाई उसका मीन भी तो वही है, इन्हीं ग्राफ से तो बना है. तो इस नॉर्मल कर्व का जो मीन है वही पॉपुलेशन मीन है. इट मीन दिस इज एमपी. ये थोड़ा सा हैवी हो गया है मेरे हिसाब से कॉन्सेप्ट ना. अगर हैवी हो गया तो थोड़ा सा रुक जाता हूं मैं, थोड़ा ब्रेक ले लीजिए. मुझे बताइए कि अभी तक क्या बात समझ में आई है क्या नहीं आई है. आप अपना ऑडियो ऑन करिए और बताइए. बताइए बेटा. मुझे लगता है सबको समझ आ गया शायद, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है. हां, देयर आर ओनली टू सिचुएशंस व्हेन देयर इज नो डाउट. ऑल क्लियर हो गया, सब समझ आ गया. ऑल क्लियर. ये वाला क्लियर है, वो वाला क्लियर. चलो मैं फिर से एक सर अकॉर्डिंग टू सेंट्रल यूनिट. जी सर. अकॉर्डिंग टू सेंट्रल यूनिट थ्योरम, if we calculate means of all samples and put all these on a graph, we get a normal curve. Yes. And then if the second thing is, if we calculate mean of these sample means, we get population mean. Yes, sir. Okay. Only these two things are there. Baki so pani aapko samajh aaye to theek hai, main chhod dunga. Ye do mudde ki baat hui. Abhi teesre mudde ki baat. Jo teesri baat central limit theorem kehti hai. और वो बड़ी इंटरेस्टिंग है. स्टैंडर्ड डेविएशन पढ़ा है ना आप लोगों ने? यस सर. यस सर. निकालना भी जानते हैं? यस सर. ओके. फॉर्मूला नहीं पूछूंगा मैं, घबराना नहीं है, सिर्फ प्रोसेस से मतलब है. ओके. तीसरा पॉइंट ये है, ये जो मैंने बहुत सारे सैंपल्स लिए और उनके मीन्स निकाले, तो मेरे पास एक डेटा सेट बन गया ना, स्कोर सेट बन गया ना. MS1, MS2, MS3, MS4. अगर मैंने वैल्यू निकाली होती तो 100, 90, 95, 92, 96, 101, 104, 106, ऐसे करके एक स्कोर सेट बन गया, एक डेटा सेट बन गया.
आई वॉन्ट टू कैलकुलेट, और जिसका मैंने मीन निकाला सिग्मा एक्स अपॉन एन करके, आई वॉन्ट टू कैलकुलेट स्टैंडर्ड डेविएशन फॉर दिस डेटा सेट. तो कैसे निकालेंगे, चलो निकाल के देखते हैं. आई वॉन्ट टू कैलकुलेट स्टैंडर्ड डेविएशन फॉर दिस. तो मैं पहले वैल्यू लिखता हूं, प्रोसेस याद रखिएगा. ये मैंने लिखा एम वन एम टू, अब मैं एस हटा दे रहा हूं, सैंपल का है, अंडरस्टूड है. ओके, जब पॉपुलेशन का उसको एमपी रखूंगा. एम वन एम टू लिख रहा हूं, एम थ्री एम फोर एम फाइव एम सिक्स अप टू एम एन, ये मेरे पास डेटा सेट है स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने का. ओके, तो मैंने अगर मुझको इसका एस डी निकालना है तो पहले मैं इनका मीन निकालूंगा. सो आई कैलकुलेटेड मीन, उसका मैंने अभी किया ही था, एम वन प्लस एम टू प्लस एम थ्री अप टू एम एन डिवाइडेड बाई एन, और वो मैंने निकाला था किसके बराबर, एम पी के बराबर, पॉपुलेशन मीन के बराबर, याद है ना, पहले स्टेप में ये तो काम किया था. तो अब मैं इन सारे का मीन निकाल लिया मैंने, एमपी तो पहला काम वो करते हैं एसडी निकालते समय. द सेकंड स्टेप इज टू कैलकुलेट डेविएशन, वो निकालते ना एक्स माइनस एम, एक्स माइनस एम करके तो डेविएशन निकालते हैं डी स्टैंडर्ड डेविएशन में. तो अब मैं क्या करूंगा, एम वन माइनस एम पी, ये तो डेविएशन हुआ, this is the first mean, this is the first value and this is the mean mp. so the first deviation is mp, second deviation is m2 minus mp, third is m3 minus mp. ye to aap x minus m karte na, har log hamesha standard deviation nikalte hain m4 minus mp, aise karte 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 mn minus mp ye main karunga. then what do? You calculate d square. Standard deviation में आप इसको square करते हैं, तो ठीक है, मैं m1 minus mp का square, m2 minus mp का square, m3 minus mp का square, ये जो आप करते हैं ऐसे करते चले जाइए. फिर आप sigma d square upon n करते हैं ना, इसका अंडर रूट करते हैं. Right, right. Standard deviation का ये तो formula है, ठीक है. मैं इसका स्टैंडर्ड डेविएशन का फिर इसका स्क्वायर टोटल करूंगा, सिग्मा करूंगा और एन से डिवाइड करूंगा. दिस विल बी स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ दिस ग्रुप. अगर आप ध्यान से देखिए तो मैं कर क्या रहा हूं, मैं स्टैंडर्ड डेविएशन जो निकाल रहा हूं उसमें जो मुझे वैल्यू मिली एम वन माइनस एम पी, व्हाट इज दिस, फिर से वापस आइए शुरू की कहानी जो मैंने कही. आइडियली अकॉर्डिंग टू द सैंपलिंग कॉन्सेप्ट एम वन शुड बी इक्वल टू एम पी, क्योंकि उसी पॉपुलेशन से लिया हुआ सैंपल है ना, तो सैंपल का मीन और पॉपुलेशन का मीन तो बराबर होना चाहिए. एम वन वही है एम एस वन जिसको मैंने कहा था. चलिए मैं आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा तो लगा देता हूं ऐसे. थियोरेटिकली M1 should equal to MP, लेकिन अगर नहीं है तो जो दोनों में डिफरेंस है वो क्या है, सैंपलिंग फ्लक्चुएशन, सैंपलिंग एरर, यही तो एरर है. अगर ये M1 और MP बराबर नहीं है तो वही तो एरर है. अगर सैंपलिंग एरर नहीं होती तो दोनों बराबर होते, राइट. ये जो डेविएशन है ये एक्चुअल में सैंपलिंग एरर है. और किस में हुई है सैंपलिंग एरर, मीन में. आपने मीडियन निकाला होता तो मीडियन की एरर होती, आपने मीन निकाला है तो ये मीन की एरर हुई है, और उसी को आप स्टैंडर्डाइज कर रहे हैं. स्टैंडर्ड डेविएशन का जो कॉन्सेप्ट है आप वैल्यू को स्टैंडर्डाइज करते हैं. आपने कभी सोचा है स्टैंडर्ड डेविएशन एक्चुअली क्या बताता है, मैं एक लाइन बीच में स्विच मार रहा हूं, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या बताता है, एवरेज डेविएशन स्टैंडर्ड डेविएशन ऑलमोस्ट 100% एक जैसे नहीं है, लेकिन दोनों का क्या बताता है मैडम, फिर से बताइए सुदेश सर. स्टैंडर्ड डेविएशन इज टेल्स दैट हाउ मच वैल्यू इज डेविएटेड फ्रॉम द मीन. यस, स्टैंडर्ड डेविएशन इंडिविजुअल वैल्यू का डेविएशन नहीं बताता, ओवरऑल इन अ ग्रुप क्या डेविएशन है. जैसे एक जरा यहां समझिएगा, अलग से मैं एक पिक्चर बना रहा हूं. एक ग्रुप है
ये, दूसरा ग्रुप है किसका स्टैंडर्ड डेविएशन ज्यादा है, नीचे वाले का ऊपर वाले का? नीचे वाले का। गुड मैडम, नीचे से चेहरा आंसर करके आंसर कर देती है, नीचे वाले का ज्यादा है, फिलहाल ज्यादा है। एक्चुअली स्टैंडर्ड डेविएशन टॉक्स अबाउट द डेविएशन स्कैटरिंग, जितने ज्यादा फैले हुए आंकड़े होंगे। एक एक क्लास में एक बच्चे का स्कोर है 60, दूसरे बच्चे का स्कोर है 10, तीसरे बच्चे का स्कोर है 100, वहीं दूसरी क्लास में पहले बच्चे का स्कोर है 60, दूसरे बच्चे का है 65, तीसरे का है 62। पहली वाली क्लास में स्कैटरिंग ज्यादा है, फैलाव ज्यादा है, इसका मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन ज्यादा होगा। स्टैंडर्ड डेविएशन एक स्टैंडर्ड इंप्रेशन है, इंडिकेटर है कि ग्रुप में फैलाव कितना है। हायर द स्टैंडर्ड डेविएशन, हायर द हेटेरोजेनिटी। अगर एक जैसे लोग होंगे, सब भेड़े हों एक साथ, तो स्टैंडर्ड डेविएशन कम हो। भेड़ भेड़ के साथ, गधे गधे के साथ, बकरी के साथ, सब बैठा दीजिए, स्टैंडर्ड डेविएशन हाई हो गया। गॉट इट? द हेटेरोजेनिटी, द डिफरेंस, द वेरिएबिलिटी को इंडिकेट करता है। और स्टैंडर्ड डेविएशन एक स्टैंडर्ड इंप्रेशन देता है कि इस ग्रुप में इतना फैलाव है, वो एवरेज डेविएशन जैसा ही काम करता है। इसलिए हम दोनों कॉन्सेप्ट बताते थे, लेकिन एवरेज डेविएशन यूज नहीं करते क्योंकि वो साइंस पर चला जाता है एवरेज डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने का तरीका अलग तरीके से, कभी अलग डिटेल में बाद में बात करेंगे उसी थ्योरी के पीछे। लेकिन स्टैंडर्ड डेविएशन अल्टीमेटली फैलाव बताता है, डेविएशन बताता है। ये जो डेविएशन हम निकाल रहे हैं स्टैंडर्ड डेविएशन, ये उस फैलाव को बता रहा है कि जो सैंपल्स निकाले वो अपने पॉपुलेशन मीन से कितना फैले हुए हैं। अगर वो ज्यादा फैले हुए होंगे तो इसका मतलब सैंपलिंग में ज्यादा एरर होगी, क्योंकि थ्योरी के हिसाब से इनमें फैलाव बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। सारे के सारे सैंपल अपनी पॉपुलेशन के बराबर होने चाहिए थे, लेकिन फैलाव तो है, और फैलाव अगर ज्यादा है तो इसका मतलब सैंपलिंग में ज्यादा एरर। ये जो डेविएशन है, ये जो स्टैंडर्ड डेविएशन आप निकाल रहे हैं, इट इज एक्चुअली इंडिकेटिंग सैंपलिंग एरर। एंड एरर इन व्हाट? इन मींस। तो इसकी जो अब एसडी वैल्यू निकलेगी, दैट इज कॉल्ड स्टैंडर्ड एरर इन मीन, स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन जिसको आप बोलते हैं, सिग्मा एम। सिग्मा इज स्टैंडर्ड डेविएशन का इंडिकेटर, यहां एम लगा देते हैं बिकॉज इट्स स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन। इसी को आप शॉर्ट में यूज करते हैं SEM। ये वही स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन है जिसको आप कॉन्फिडेंस लिमिट में यूज करते हैं। कॉन्फिडेंस लिमिट्स जब आप सेट करते हैं तो याद कर दिया आप क्या फॉर्मूला यूज करते हैं, MP इज इक्वल टू MS प्लस माइनस सिग्मा M मल्टीप्लाइड बाई 2.58, 0.01 पर अगर लिमिट आप सेट कर रहे हैं। ये जो सिग्मा एम है ये वही है जो यहां से है, बिल्कुल। दिस इज कॉल्ड स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन। ये बिना आपकी कोई इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स नहीं है, शुरू ही यहां से होती है। दिस व्हाई आई सेड द बेस ऑफ ऑल इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स इज सेंट्रल लिमिट थ्योरम। सेंट्रल लिमिट थ्योरम हमको बता रही है सिग्मा एम कैसे निकाला जाता है। यही आप गौर करिए, जरा एक कहानी और समझिए इसमें इंटरेस्टिंग। अगर मैंने ये जो सैंपल्स निकाले बहुत सारे, इन सैंपल्स के मीन निकाले थे सभी के, मैंने मीन ना निकाल के सबके मीडियन निकाले होंगे, तो मुझे क्या मिलता? एम वन की जगह पर एम डी एन वन, एम डी एन टू, एम डी एन थ्री एंड सो ऑन। और फिर मैं इन मीडियंस का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालता, तो जो स्टैंडर्ड डेविएशन आता वो कहलाता है स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीडियन। राइट, यस। मैं इन सब के मोड निकालता सारे सैंपल्स के और उनका स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल देता, तो मुझको मिलता स्टैंडर्ड एरर ऑफ मोड। दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ स्टैंडर्ड एरर। स्टैंडर्ड एरर का मतलब है यहां पर जो एरर्स हो रही हैं, जो फ्लक्चुएशंस हो रहे हैं, उनका स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन निकालनी है तो सैंपल्स के मीन्स का जो फ्लक्चुएशन है पॉपुलेशन के मीन से, उनका स्टैंडर्ड डेविएशन।
That is standard error of mean. Got it? तो मैं फिर से रिपीट करता हूँ, सेंट्रल लिमिट थ्योरम ने, अमनजोत थैंक यू, तीन बातें कही. पहला, इफ आई टेक randomly selected large size equal size samples and I put them on a graph, I get normal curve. Second thing, if I calculate mean of all these sample means, I get population mean. Third thing, if I calculate standard deviation of all these sample means, or if I say in the language of central limit theorem, all these sample means have their own standard deviation, and that is called standard error of mean. Point ये है कि standard error of mean use तो होता है confidence limit set करने में, confidence interval set करने में, लेकिन आप ये क्या ऐसे कभी आपने निकाला है? जैसे मैं अभी बता रहा हूं आपको, ऐसे आप नहीं निकालते ना कभी, आप डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करते हैं. यही थ्योरम स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिशियन लोगों का हमको थैंकफुल होना चाहिए, दैट दे हैव गिवन अस अ डायरेक्ट फॉर्मूला टू कैलकुलेट दिस स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन इंस्टेड ऑफ दिस मेथड. ऑन द बेसिस ऑफ दिस मेथड दे हैव डेवलप्ड अ डायरेक्ट फॉर्मूला, एंड दैट डायरेक्ट फॉर्मूला इज SEM is equal to sigma upon under root n. अगर आप किसी ग्रुप का स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन जानना चाहते हैं तो उसका सिग्मा लीजिए, उसको n से डिवाइड कर दीजिए. n इज सैंपल साइज. अच्छा मैं एक और बात बताता हूँ. चलो मुझे इंप्रेशन से थोड़ा सा लग रहा है कि मैं थोड़ा सा ज्यादा एडवांस टॉपिक ले लिया शायद मैंने. नहीं नहीं कोई नहीं, छोटी छोटी और बात, इसके बीच में और छोटी छोटी और बातें इंटरेस्टिंग. आपने कभी गौर किया मीन को कभी हम एक्स लिखते हैं, कभी हम एम लिखते हैं, या फिर कुछ और भी इंडिकेटर है ना, म्यू लिखते हैं मीन को. स्टैंडर्ड डेविएशन को कभी हम एस लिखते हैं, कभी हम सिग्मा लिखते हैं. ऐसा क्यों स्टूडेंट्स, ऐसा क्यों है? जब आप डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स और इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं तब आपने शायद गौर किया हो इस बात पर. पॉपुलेशन की जो वैल्यूज है उनको हम कहते हैं पैरामीटर. मैंने पॉपुलेशन का मीन निकाला, दैट विल कॉल्ड पैरामीटर. पॉपुलेशन का एसडी निकाला, दैट विल कॉल्ड पैरामीटर. और जो सैंपल के लिए वैल्यूज निकाली जाती है उनको हम कहते हैं स्टैटिस्टिक. याद रखना हो आपको, कभी नेट वेट के एग्जाम में काम आता है बहुत बार, तो याद रखने के लिए बहुत अच्छा है. पॉपुलेशन स्टार्ट्स फ्रॉम पी, इट स्टार्ट्स विद पी पैरामीटर, और पॉपुलेशन पी फॉर पैरामीटर, एस फॉर सैंपल, एस फॉर स्टैटिस्टिक. सैंपल की वैल्यू को हम कहते हैं स्टैटिस्टिक, पॉपुलेशन की वैल्यू को हम कहते हैं पैरामीटर. सैंपल की वैल्यू को, स्टैटिस्टिक को हम लिखते हैं रोमन में, और पॉपुलेशन की वैल्यूज को हम लिखते हैं, पैरामीटर्स को हम लिखते हैं ग्रीक में. Okay. So if I am writing sigma, it means I am talking about population standard deviation. Right. If I am writing S, I am talking about samples standard deviation. Greek है ये आपका, right. Mu, sigma, alpha, ये सब Greek है ना? Right. और ये U की जगह M use करूँगा, मैं sigma की जगह S use करूँगा, इसका मतलब ये Roman है sample की बात. Right. ओके, तो वहीं से मैं आता हूं जरा वापस इस बात पर. हमारे पास एक डायरेक्ट फॉर्मूला है स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन निकालने का. ओके, स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन SEM सिग्मा अपॉन अंडर रूट एन. सिग्मा है इसका मतलब पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन. तो मान लीजिए मैंने किसी पॉपुलेशन पे एक सैंपल निकाला है और मैं ये जानना चाहता हूं कि स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन क्या, फ्लक्चुएशन क्या, एरर हुई होगी इस मीन में. ये तो काम बताएगा स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन.
तो मुझको इस पॉपुलेशन का सिग्मा चाहिए। अच्छा एक बात बताइए, अगर आप इस बात को पकड़ पाए हो, जो लोग एब्सेंट हो वो हाँ कर देंगे, करिए कोई हाँ। अच्छा इस ट्रिक को क्लास में यूज करके देखिएगा कभी, जो लोग एब्सेंट हो हाथ उठाएं, आप पाएंगे कि दो तीन लोग फिर भी हाथ उठा देंगे, आप समझ जाएंगे कैसे मेंटली एब्सेंट है। ओके तो अगर मुझको पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए, तो पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए तो मुझे पास पॉपुलेशन का मीन भी तो चाहिए। यस सर। बिना मीन के आप स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालेंगे, संभव ही नहीं। और जब पॉपुलेशन का मीन मेरे पास है तो मैं फिर सैंपलिंग करूं क्यों? सैंपलिंग तो हम करते ही तब है ना जब पॉपुलेशन की वैल्यू हमको पता नहीं होती। ये इंटरेस्टिंग गेम है, फॉर्मूला कहता है कि मुझको पॉपुलेशन का चाहिए स्टैंडर्ड डेविएशन, किस लिए? ताकि मैं सैंपल की वैल्यू के बेसिस पे पॉपुलेशन के मीन का अनुमान लगा सकूं। ताकि आई मे ड्रॉ इन्फरेंस अबाउट पॉपुलेशन मीन ऑन द बेसिस ऑफ सैंपल मीन। लेकिन पॉपुलेशन का मीन का अनुमान लगाना है मुझे, लेकिन स्टैंडर्ड डेविएशन पॉपुलेशन का चाहिए जो बिना पॉपुलेशन के मीन के निकल नहीं सकता, फिर कैसे होगा? इसलिए फॉर्मूला तो बना है पॉपुलेशन मीन का, लेकिन हम करते क्या है, हम यूज कर लेते हैं इसकी जगह पर सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन। अब भी एरर होगी, यूज करना था पॉपुलेशन का, यूज कर लिया सैंपल का, लेकिन हम मान के चलते हैं उसी में से तो निकला है सैंपल, लेकिन एरर फिर भी होती है। इसीलिए बिहेवियरल साइंसेज में आप स्टैटिस्टिक्स में जो भी यूज कर रहे होते हैं, एवरीथिंग इज फुल ऑफ एरर्स। हम ये मान के चलते हैं कि अगर मैंने पॉपुलेशन से मीन निकाला है, हम रियल लाइफ में तो एक ही सैंपल लेते हैं ना, अगर मुझको टीचर्स का जॉब सेटिस्फेक्शन जानना है तो मैं एक ही सैंपल लूंगा ना, टीचर्स का एटीट्यूड, स्टूडेंट्स का एटीट्यूड टुवर्ड साइंस जानना तो मैं एक ही सैंपल लूंगा ना। हम लेते हैं एक सैंपल और थ्योरम के हिसाब से, थ्योरी के हिसाब से हम ये मान के चलते हैं कि जो मैंने सैंपल लिया है इसमें एरर हुई हो, क्योंकि सारी स्टैटिस्टिक्स जो हम अप्लाई करते हैं वो एरर को कंसीडर करके चलती है। तो जितने भी स्टैटिस्टिक्स आप यूज करते हैं वो ये मान के चल रही है कि आपके सैंपल में एरर हुई होगी, इसलिए वो एरर को करेक्ट करती है। इंटरेस्टिंग बात ये है, बाय चांस कभी ऐसा हुआ हो कि आपका सैंपल 100% एरर फ्री हो, वो एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेटिव हो अपनी पॉपुलेशन का, तो भी आप जब स्टैटिस्टिक्स लगाएंगे तो उसकी एरर करेक्ट करेगा। जिसमें एरर हुई ही नहीं है उसमें एरर करेक्ट होगी, फिर गलती हो जाएगी, क्योंकि एरर करेक्ट करने के नाम पर वो वैल्यूज को चेंज करता है। तो जो वैल्यू आपके पास पहले से करेक्ट थी उसको स्टैटिस्टिकल ट्रीटमेंट देते समय आप खुद से गलत कर देते हैं। मजेदार बात यह है कि हमको कभी पता ही नहीं चलता कि मेरी वैल्यू एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेटिव थी या नहीं, क्योंकि पॉपुलेशन की वैल्यू हमको पता ही नहीं है। राइट अगर पॉपुलेशन की वैल्यू मुझको पता होती तो मैं सैंपलिंग करता ही क्यों? पॉपुलेशन की वैल्यू का अनुमान लगाने के लिए मैंने सैंपलिंग की, सैंपलिंग के बाद पॉपुलेशन की वैल्यू का अनुमान लगाने के लिए मैंने जो स्टैटिस्टिक्स यूज की वो मान के चलती है कि एरर हुई है। बाय चांस अगर एरर नहीं हुई होगी तो वो जबरदस्ती एरर कर देगी। इसीलिए बिहेवियरल साइंसेज में हम कोई भी चीज 100% कॉन्फिडेंस नहीं कह पाते, नेवर। राइट हमारी जितनी भी स्टैटिस्टिक्स या जितनी भी टेक्निक्स हैं कैलकुलेशन की, दे आर नॉट एबल टू गिव अस 100% कॉन्फिडेंट रिजल्ट्स। दैट्स व्हाई देयर इज ऑलवेज 0.01, वी आर नॉट एट 0.00। खैर मैं आता हूं उस पॉइंट पर भी, एक और टाइप वन टाइप टू की हम बात करेंगे क्विकली। लेकिन ये जो बात हुई इसमें मैंने कहा कि ये स्टैंडर्ड डेविएशन जो मैंने निकाला, इसका हमारे पास एक स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन जो निकाला, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है, इससे आप जरा एक चीज समझिए। ये एसईएम है एरर,
सैंपलिंग एरर, उसी का स्टैंडर्ड फॉर्मेट है ना। ये एस है स्टैंडर्ड डेविएशन उस ग्रुप का जिससे मैंने सैंपल लिया है, कहते हैं पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन है। और अभी मैंने आपको बताया कि स्टैंडर्ड डेविएशन इंडिकेट करता है हेटरोजेनिटी, स्कैटरिंग बताई ना, हायर द स्टैंडर्ड डेविएशन हायर द हेटरोजेनिटी। अगर पॉपुलेशन ज्यादा हेटरोजीनियस है तो हायर स्टैंडर्ड डेविएशन हाई होगा, होमोजीनियस है तो स्टैंडर्ड डेविएशन लो होगा। ये एन है सैंपल साइज, जितना बड़ा मैंने सैंपल लिया है। अगर कोई सैंपल मैंने लिया उसका स्टैंडर्ड डेविएशन है 10, सैंपल साइज है 100, तो SEM कितना होगा, 10 डिवाइडेड बाय अंडर रूट 100, 10 डिवाइडेड बाय 10 इक्वल टू 1। ये तरीका है स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन निकालने का। इससे जरा एक चीज समझिए, अगर मेरी पॉपुलेशन जो भी है उसका स्टैंडर्ड डेविएशन तो फिक्स्ड होगा, वो तो मैं बदल नहीं सकता, नहीं बदल सकता ना, पॉपुलेशन मेरे हाथ में थोड़ी ना बनाना, पॉपुलेशन तो पहले से है जैसे नेचुरली है, तो पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन मैं नहीं बदल सकता। इसका मतलब एस फिक्स्ड होगा, मैं सैंपलिंग एरर घटाना चाहता हूं, कम करना चाहता हूं एरर को, क्या कहूं इस फॉर्मूले के साथ, बताइए कोई भी भाई। इस फॉर्मूले में तीन वैल्यूज हैं, मैं इसको घटाना चाहता हूं SEM को, तो इन दोनों में से क्या करूं, किस वैल्यू को घटाऊं बढ़ाऊं ताकि मेरी ये वैल्यू घट जाए। सर नीचे वाली को बढ़ाओगे तभी वो कम होगी ऊपर वाली। अगर मैं नीचे वाली वैल्यू को n को बढ़ा दूं तो ये कम हो जाएगी, वेरी गुड, थैंक यू। इसका मतलब मैं सैंपल का साइज बढ़ा दूं, n क्या है, सैंपल साइज। So if I keep on increasing sample size, the error will reduce. इसीलिए आपको कहा जाता है इसमें सैंपल बढ़ा लीजिए, सैंपल बढ़ा लीजिए। बड़ा सैंपल लेने के पीछे यही लॉजिक है स्टैटिस्टिकली। If n is, अभी मैंने 100 लिया था ना, अगर मैं उसकी जगह पर 10 था, s था 10, n था 100, मैंने इसी में वही पॉपुलेशन है जिसका s 10 है, लेकिन सैंपल ले लिया मैंने 625 out of 100, तो अब कितना हो जाएगा, divided by 625, 6 divided 10 divided by 25, 0.4। अभी पहले स्टैंडर्ड एरर कितनी आ रही थी, 1, जैसे मैंने सैंपल बढ़ाया उसी पॉपुलेशन में स्टैंडर्ड एरर घटकर 1/4 हो गई, right? That's why if you want to reduce sampling error, standard error of mean, you must increase the size of your sample, first thing. Right. Second thing, what does this indicate? This indicate heterogeneity of the population S. Standard deviation indicate heterogeneity. It means if my population is heterogeneous, sampling error will be higher. Right. If my population is homogeneous, this standard error of mean will be less. इसका मतलब है कि ये साफ साफ इंडिकेटर है कि अगर मेरी पॉपुलेशन होमोजीनियस है तो छोटा सैंपल भी काम करेगा, लेकिन अगर मेरी पॉपुलेशन हेटरोजीनियस है तो मुझको लार्ज सैंपल लेना ही चाहिए ताकि कंपैरेटिवली रिड्यूस की जा सके सैंपलिंग। कल्पना करिए कि मैं पूरी पॉपुलेशन को सैंपल के रूप में ले लूं, तो एन क्या हो जाएगा, ऑलमोस्ट इनफाइनाइट, क्योंकि मेरी पॉपुलेशन ऑलमोस्ट इनफाइनाइट है, राइट। तो SEM क्या होगा, जीरो, जीरो। किसी भी चीज को आप इनफाइनाइट से डिवाइड करिए वो जीरो हो जाती है, राइट। इट मीन इफ आई टेक द होल पॉपुलेशन एज सैंपल देयर विल बी नो सैंपलिंग एरर्स। वैसे भी कॉमन सेंस है, जब मैंने पूरी पॉपुलेशन को सैंपल के रूप में ले लिया तो सैंपलिंग तो हुई नहीं, और जब सैंपलिंग नहीं हुई तो सैंपलिंग एरर भी नहीं। तो दिस इज स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन व्हिच कैन बी कंट्रोल्ड बाय इंक्रीजिंग सैंपल साइज
and considering the constitution of the population. Right. Homogeneous, we should enhance the size. Now, I come to, now here I am just leaving one concept, the standard error of difference. So, इसी से मिलता जुलता जो आप टी में यूज करते हैं, मैं जरा उसको बाद में अगर समय बचेगा तो आऊंगा उसको, इसी से मिलता जुलता है. यहाँ मैंने एक पॉपुलेशन से बहुत सारे सैंपल निकाले थे, उसमें हम दो पॉपुलेशन से बहुत सारे सैंपल निकालते हैं. टी हमेशा दो ग्रुप के बीच में यूज होता है ना, तो उसमें वो इसी तरीके से कॉन्सेप्ट डेवलप होता है, वो दोनों के डिफरेंस की बात करता. So professor, before you proceed, I was actually supposed to go for a meeting. So I just want to thank you for, you know, conducting today's very, very interesting class. I'm sure Nishtha ma'am will collaborate for some more classes in future as well, so that these concepts can be absolutely made clear for our students. So I'll request her to close the session once you are over with, and also thank you from the behalf of the entire college for participating in today's lecture, sir. Thank you, Dr. Gupta. Thank you for your kind words. Please, you go and join your meeting. I will continue with this class. I understand. I was expecting that it might be my fault. Dr. Nishtha told me before, but I forgot that only PG students will be here. So yes, sir. I should have taken some more basic concept, but it's okay. I will be talking some basic things only. Thank you. You have to take care in their dissertation on these things. Right. Thank you. Thank you once again. Thank you for being with us. Thank you, Dr. Gupta. Thank you. Okay. So now I will be talking about that type 1, type 2 error, which is very common to all the students, all the researchers which are working on dissertation and other things, type 1, type 2 error. What do you say in type 1 error? Aapki total research ka jo process hai, आप यही करते हैं ना कि आपने, मान लीजिए मैं एक एग्जांपल लेता हूं, स्टडी ऑफ डिफरेंस ऑफ आईक्यू अमंग बॉयज एंड गर्ल्स. आप ये चेक करना चाहते हैं कि बॉयज और गर्ल्स की आईक्यू में कोई डिफरेंस होता है या नहीं होता. ओके, सो व्हाट डू? यू मेक रिसर्च हाइपोथेसिस. रिसर्च हाइपोथेसिस होगी, देयर विल बी अ डिफरेंस, देयर इज अ डिफरेंस इन बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आई क्यू. ये रिसर्च हाइपोथेसिस होगी. ध्यान देना, रिसर्च हाइपोथेसिस नल हाइपोथेसिस नहीं होती है. रिसर्च में हम रिसर्च हाइपोथेसिस बनाते हैं, एक अलग इशू है, उस पर कभी अलग बात होगी. लेकिन अगर मैं कहूं कि मेरी रिसर्च में मैंने नल हाइपोथेसिस बनाई है, रॉन्ग स्टेटमेंट. रिसर्च में हम रिसर्च हाइपोथेसिस बनाते हैं, एंड द वेरी बेसिक characteristic of research research hypothesis is that research hypothesis is an affirmative statement. Remind it. Affirmative बोलते बचपन में आप sentence पढ़ते थे. Affirmative, negative, interrogative, तीन type के sentence होते हैं, जिसमें not का use होता है, no का use होता है, वो negative sentence होता है. जो question mark होता है, वो interrogative sentence होता है. Research hypothesis is an affirmative statement. इसलिए जिस भी स्टेटमेंट में नो का यूज होगा, दैट इज नॉट माय रिसर्च हाइपोथेसिस. दूसरा, जिस भी में भी क्वेश्चन मार्क होगा, इसका मतलब रिसर्च हाइपोथेसिस कभी भी क्वेश्चन फॉर्म में नहीं हो सकती. वैसे भी इट्स अ टेंटेटिव सॉल्यूशन, सॉल्यूशन कैन नॉट बी इन द फॉर्म ऑफ क्वेश्चन. जो हम कहते हैं देयर इज नॉट सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू, दिस इज नॉट रिसर्च हाइपोथेसिस, दिस इज नल हाइपोथेसिस. Though we frame null hypothesis also to test our research hypothesis. ध्यान देना, हमारे पास research hypothesis, हमारा जो research hypothesis testing का process है, वो बिना null hypothesis बनाए नहीं होता था. Yes, sir. हमारी सारी statistics जो test करती हैं, वो सब null hypothesis को concept पर based है. और अगर आप basic में जाएंगे, कभी कभी अलग होगी वो घटना, आपके साथ में मुलाकात होगी कहीं अलग, तो फिर मैं अलग एक कहानी सुनाऊंगा, और उसके लिए आपको पढ़ना चाहिए पॉपर को, कार्ल पॉपर को. कार्ल पॉपर का एक कॉन्सेप्ट है फॉल्सिफिकेशन का. ये जो फॉल्सिफिकेशन का कॉन्सेप्ट है कार्ल पॉपर का, उसी से गवर्न होता है ये नल हाइपोथेसिस कॉन्सेप्ट टेस्टिंग का. और बड़ा इंटरेस्टिंग है जब, और उसमें साथ में कहानी आके अदालत में जब मुकदमा चलता है, अदालत में जो मुकदमा चलता है, जैसे वहां सुनवाई होती है, ऐसी ही हाइपोथेसिस टेस्टिंग होती है. अदालत के जो में वो हाइपोथेसिस टेस्टिंग पर ही चलते हैं.
जज नल हाइपोथेसिस बनाता है, पुलिस वाला रिसर्च हाइपोथेसिस बनाता है और टेस्टिंग चलती है। जज कहता है मेरी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दो, तुम्हारी हाइपोथेसिस को मान लूंगा, तुम सिद्ध कर दो कि मैं गलत हूँ, ये सही है। इस तरीके से सजा दी जाती है अपराधियों को। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है और वो भी पॉपर के कॉन्सेप्ट फॉल्सिफिकेशन वाले कॉन्सेप्ट पर ही बेस्ड है। ओके तो बेसिक उसका वहां से होता है। एनीवेज वी कम टू दिस पॉइंट, हम तो हम रिसर्च हाइपोथेसिस बनाते हैं, रिसर्च हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए हम नल बनाते हैं और अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस को नल के अल्टरनेटिव के फॉर्म में रखते हैं। इसीलिए रिसर्च हाइपोथेसिस का ही दूसरा नाम अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस हो जाता है, क्योंकि हम रिसर्च हाइपोथेसिस को नल के अल्टरनेटिव फॉर्म में रखते हैं। ओके और फिर हम डेटा कलेक्ट करते हैं, डेटा कलेक्ट करने के बाद हम स्टैटिस्टिक्स लगाते हैं, नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करते हैं या फेल टू रिजेक्ट करते हैं। एक्सेप्ट नहीं करते नल हाइपोथेसिस, ध्यान देना, नल हाइपोथेसिस इज नेवर एक्सेप्टेड। या तो वो रिजेक्ट होगी या वो रिजेक्ट नहीं होगी। अब आप कह सकते हैं कि सर दोनों में क्या डिफरेंस है, रिजेक्ट नहीं होगी या एक्सेप्ट होगी तो एक ही बात है? नहीं, इंग्लिश लैंग्वेज पॉइंट ऑफ व्यू से आपको दोनों चीजें एक जैसी लगती है, स्टैटिस्टिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से दो अलग अलग बात है, बिल्कुल अलग बात है। नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हुई, ओके, रिजेक्ट नहीं हुई तो उसका ये मतलब नहीं वो एक्सेप्ट हुई। रिजेक्ट नहीं होना और एक्सेप्ट होना दो अलग अलग बातें स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से। दैट्स व्हाई वी नेवर राइट नल हाइपोथेसिस इज एक्सेप्टेड। अगर मेरी वैल्यू सिग्निफिकेंट वैल्यूएबल नहीं मिली है तो हम सिंपली ये लिखेंगे नल हाइपोथेसिस कुड नॉट बी रिजेक्टेड। ये नहीं लिखते नल हाइपोथेसिस इज एक्सेप्टेड, वो टेक्निकली गलत लाइन है। ओके उस पर भी कभी बाद में बात होगी, लेकिन फिलहाल हमने अपनी हाइपोथेसिस का डिसीजन लिया, रिसर्च हाइपोथेसिस नल को रिजेक्ट कर दिया तो रिसर्च हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लिया। यहां क्या केस हो सकता है, यहां होती है हमारी टाइप वन टाइप। जब हमने नल हाइपोथेसिस बनाई और उसका डिसीजन लिया रिजेक्ट करने का, तो हमारे पास दो सिचुएशन हो सकती है। अब आप उस सिचुएशन को समझिए, जो मैंने नल हाइपोथेसिस बनाई है या तो वो राइट होगी या वो रॉन्ग होगी। चलो मैं लिखता हूं राइट रॉन्ग, और उस नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करते समय या तो हम उसको रिजेक्ट कर सकते हैं या उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो मैंने लिखा रिजेक्ट अगर मेरी नल हाइपोथेसिस राइट है तो ये रिजेक्ट होनी चाहिए या नहीं, कोई चीज सही है तो रिजेक्ट होनी चाहिए या नहीं? So rejected. अगर null hypothesis सही है तो reject क्यों होगी? आप सही हैं तो मैं आपको गलत क्यों कहूंगा? सही होने का मतलब क्या? जैसे मैंने बनाया, there is no significant difference among boys and girls in terms of IQ. अगर ये बात सही है factually, facts के point of view से, तो इसको मुझे reject करना चाहिए इस बात को या not reject करना चाहिए? Not reject करना चाहिए। कोई statement अगर सही है, कोई बात सही है तो उसको reject नहीं करना चाहिए, तभी तो सही decision होगा। अगर मेरी null hypothesis right है तो मुझको reject नहीं करनी चाहिए। This is the correct decision. लेकिन अगर मेरी null hypothesis right है और मैंने उसको reject कर दिया तो मुझसे error होगा। वहीं उसी तरीके से अगर मेरी नल हाइपोथेसिस रॉन्ग है तो मुझको रिजेक्ट करना चाहिए या नहीं? रिजेक्ट करना चाहिए। अगर मैंने रॉन्ग है रिजेक्ट कर दिया तो राइट डिसीजन। अगर मेरी नल हाइपोथेसिस रॉन्ग है लेकिन मैंने रिजेक्ट नहीं किया तो भी एरर होगी। जब मैं नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करूंगा तो मेरे पास चार केस बनते हैं।
मेरी नल हाइपोथेसिस राइट है, मैंने रिजेक्ट कर दी। मेरी नल हाइपोथेसिस राइट है, मैंने रिजेक्ट नहीं की। मेरी नल हाइपोथेसिस रॉन्ग है, मैंने रिजेक्ट कर दी। मेरी नल हाइपोथेसिस रॉन्ग है, मैंने रिजेक्ट नहीं की। इन चार केसेस में से दो बार डिसीजन सही है, जो मैंने यहाँ टिक लगाया। राइट है, रिजेक्ट नहीं की, अच्छी बात। रॉन्ग है, रिजेक्ट कर दी, अच्छी बात। ये दो करेक्ट डिसीजन है, लेकिन दो एरर है इसमें। इन्हीं में से एक टाइप वन एरर है, एक टाइप टू एरर है। टाइप टू, जब मैं नल हाइपोथेसिस मेरी कम है, वो सही है, और मैंने उसको रिजेक्ट कर दिया। वेल, मैं नल हाइपोथेसिस राइट को दूसरा नाम आप ट्रू भी कह सकते हैं, रॉन्ग को आप फॉल्स भी कह सकते हैं। When my null hypothesis is true and I rejected it, yes, sir, I committed type 1 error. Yes, sir. This is called type 1. So it's like type 1, type 2, type 3 or type 4? No, there are only two errors. Type 1, type 2. Two errors. Type 1 and type 2. There are only two errors. Type 2. Two decisions are correct. If null hypothesis was true, I didn't reject it, it's correct decision. If null hypothesis is false, I rejected it, it's correct decision. So out of four, two are correct decisions and two are errors. Out of these two errors, one is type one, one is type two. When my null hypothesis is true, I reject it, I commit type one error. It means type one error. When my null hypothesis is wrong, false, and I don't reject it, then type 2 error. Type 2 error. Type 2 error. Type 2 error. Got it? Yes, sir. लेकिन ऐसा आप करते ही क्या कभी? आपने कोई डेटा चेक किया, टेबल में वैल्यू देखी, आपकी वैल्यू सिग्निफिकेंट है, आप उसको रिजेक्ट कर देते हैं। कभी ऐसा होता है कि सिग्निफिकेंट है, मैं रिजेक्ट नहीं करता? ऐसा होता है क्या कभी? नहीं ना? No, sir. No. तो फिर एरर कहां होती है? अच्छा, आपको हाइपोथेसिस टेस्टिंग में लेवल आपने पढ़े ना, लेवल 0105? Yes, sir. Okay, good. 0-1 पर टेबल वैल्यू क्या होती है टी टेस्ट में? 2.58? सर, यस सर। और लेवल 5 पर क्या होती है? 1.96। अच्छा, अगर मेरी कैलकुलेटेड वैल्यू, आप ये तो करते ना, कैलकुलेटेड वैल्यू टेबल वैल्यू वही तो देखते हो? यस सर। अगर मेरी कैलकुलेटेड वैल्यू आई 3, ये मैं हटा देता हूं, कैलकुलेटेड वैल्यू आई, टी कैलकुलेटेड इज 3.00, तो एट 0.01 लेवल क्या होगा? हाइपोथेसिस, नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट होगी या नहीं होगी? टी की वैल्यू आई 3 जी, 2.2.2.2. आराम से बताइए सोच के। अमनजोत कुछ कह रही हैं आप? टेबल वैल्यू है 2.58, कैलकुलेटेड वैल्यू आई 3, हाइपोथेसिस क्या होगी? रिजेक्ट होगी या 0 रिजेक्ट होगी या नहीं होगी? We will suspend the values. We will find the difference. Sir, hypothesis reject होगा।
Yes. Hypothesis reject होगी. Good. अगर t की tabulated value है, तो calculated value है 1.50. null hypothesis reject होगी या नहीं होगी? सर नहीं होगी. नहीं होगी. नहीं होगी. Okay. t की calculated value है 2. अब नल हाइपोथेसिस का क्या होगा? सर ये भी नहीं होगा सर रिजेक्ट नहीं होगी. इस लेवल पर दोनों लेवल बताइए, 0.01 पर रिजेक्ट होगी या नहीं होगी? 0.1 पे नहीं होगी. 0.01 पे नहीं होगी, 0.05 पे हो जाएगी. ओके. इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं ना, ये तो बड़ा अच्छा, आप जानते हैं सब कॉन्सेप्ट, बहुत अच्छी बात है. अब सोचिए, मैंने ये डिसाइड किया कि मैं अपनी हाइपोथेसिस 0.01 लेवल पर टेस्ट करूंगा, ठीक, और मेरी कैलकुलेटेड वैल्यू आई 2, तो हाइपोथेसिस नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट नहीं हुई, ठीक? यस सर. तो मैंने कहा कि हाइपोथेसिस तो मेरी रिजेक्ट नहीं हुई. रिजेक्ट नहीं हुई हाइपोथेसिस, इसका मतलब है मेरी हाइपोथेसिस सही थी. नल हाइपोथेसिस तभी तो रिजेक्ट नहीं हुई. यस सर. राइट थी तभी तो रिजेक्ट नहीं हुई. ओके यस सर. मैंने क्या किया, लेवल को गिरा के 0.05 कर दिया. अब वही नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट होगी या नहीं होगी? अब तो रिजेक्ट होगी. प्लीज रिपीट क्वेश्चन. मैंने मेरी हाइपोथेसिस 0.01 पर मैंने चेक की, 2 मेरी कैलकुलेटेड वैल्यू है, मेरी नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट नहीं हुई, बात ठीक हो गई. मैंने क्या किया, लेवल को 0.01 से नीचे करके 0.05 कर दिया डिसीजन लेने के लिए. अब नल हाइपोथेसिस का क्या होगा? सर एक्सेप्टेड, नॉट रिजेक्टेड. अब तो रिजेक्ट होगी ना. 0.05 पर गौर करिए, 1.96 थी ना वैल्यू. फिर से मैं रिपीट करता हूँ, जरा फिर से पकड़िए. सर कैलकुलेटेड वैल्यू हमारी 2 है, दैट मींस टी की वैल्यू जो है वो 0.05 लेवल पे ज्यादा है. रिजेक्ट होगी ना फिर? यस सर. ओके राइट सर. राइट. यस सर. ओके. Now you got it. जब मेरी कैलकुलेटेड वैल्यू 2 है तो 0.01 पर तो रिजेक्ट नहीं हुई. Yes, sir. क्योंकि 2.58 चाहिए थी वहां वैल्यू. लेकिन जैसे ही मैं 0.05 पर ले गया तो रिजेक्ट हो जाएगी, क्योंकि 1.96. Yes, sir. वही नल हाइपोथेसिस जो अभी मैं थोड़ी देर पहले कह रहा था सही है, इसलिए मैंने उसको रिजेक्ट नहीं किया. अब मैंने लेवल गिरा के उसको रिजेक्ट कर दिया, इसका मतलब सही हाइपोथेसिस को मैंने रिजेक्ट कर दिया. एरर हो गई. यस सर. यस. टेबल में देख के बताइए कौन सी एरर हुई. सही हाइपोथेसिस को मैंने रिजेक्ट कर दिया. जो भी मैंने टेबल बनाई थी आप लोगों ने बनाई थी टाइप वन एरर. ऐसे होती है टाइप वन एरर, जब हम लेवल को गिरा देते हैं हम टाइप वन एरर करते हैं. इसका मतलब मैं 0.01 पर टेस्ट कर रहा था, मैंने अब 0.05 पर चला गया. आई एम कमिटिंग टाइप 1 एरर. गॉट इट सर. सर वन क्वेश्चन. यस सर. इंटरनेट की वजह से मुझे वो सुनाई नहीं दिया जब आपने कहा था कि हाइपोथेसिस एक्सेप्ट हुई है और हाइपोथेसिस नॉट रिजेक्ट हुई है. तो सर इनमें डिफरेंस क्या बताया आपने कि हम कब कहते हैं नॉट रिजेक्ट और कब कहते हैं एक्सेप्ट? बेटा अभी मैंने वो डिफरेंस बताया ही नहीं. मैंने कहा कि दोनों में डिफरेंस है और आपको एक्सेप्ट नहीं कहना चाहिए. एक्सेप्ट कभी नहीं कहते. ओके. नॉट रिजेक्टेड एंड रिजेक्टेड वी से. हाँ हाँ. उसका रीजन डिटेल कभी मैं बाद में बताऊंगा आपको, लंबी क्लास में 1.5 घंटा लगेगा. ओके. मैंने कहानी बताई थी, तब एक किताब का रेफरेंस दिया था, कार्ल पॉपर की एक कॉन्सेप्ट है फॉल्सिफिकेशन का, उसको आप पढ़िए, वो बेसिक में बताता है. और जज की कहानी मैंने बताने के लिए कहा था कि अदालत में कैसे मुकदमे चलते हैं, वो कभी बाद में बताऊंगा. ओके ओके. तो आपको समझ में आया टाइप वन कैसे हुई हमसे? यस सर.
अब यही उल्टा कॉन्सेप्ट, किसी को मैं अब जरा पलट कर दूसरे तरीके से कहता हूँ, सेम बात, अगर आप जुड़े हुए हैं साथ में तो समझ जाएंगे। मैंने शुरू में लेवल डिसाइड किया 0.05, अब मैं उल्टी तरफ से चल रहा हूं, मैं नीचे से चल रहा हूं, मैंने 0.05 डिसाइड किया लेवल और मेरी कैलकुलेटेड वैल्यू है 2, तो डिसीजन क्या होगा नल हाइपोथेसिस का? रिजेक्शन या नहीं? फॉर फेल टू रिजेक्ट, नहीं सर, रिजेक्ट सर, रिजेक्ट होगी ना 0.96, रिजेक्ट, यस सर, रिजेक्टेड, रिजेक्टेड हो जाएगी। मैंने एक नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट किया, तभी तो रिजेक्ट किया होगा जब ये रॉन्ग थी, yes. तो हाइपोथेसिस रॉन्ग, नल हाइपोथेसिस रॉन्ग थी, मैंने रिजेक्ट कर दिया, बाकी अब मैंने लेवल को 0.05 से बढ़ा के 0.01 कर दिया। अब क्या होगा इस नल हाइपोथेसिस का? सर आई एम नॉट रिजेक्टेड, नॉट रिजेक्टेड, अभी वही हाइपोथेसिस जो अभी तक गलत थी और मैंने रिजेक्ट कर दिया, उसी नल हाइपोथेसिस को मैं रिजेक्ट नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैंने लेवल बढ़ा दिया, गलती हो रही है मुझसे। जब मेरी नल हाइपोथेसिस रॉन्ग है और मैं रिजेक्ट नहीं कर रहा हूं, कौन सी एरर हो रही है? टाइप टू। इसका मतलब अगर मैं लेवल घटा दूं 0.01 से 0.05 कर दूं तो टाइप वन हो रही है, और 0.05 से 0.01 कर दूं बढ़ा के तो टाइप टू हो रही है। गॉट इट? दरअसल टाइप वन और टाइप टू एक दूसरे का रिवर्स चलती है, एक घटेगी तो दूसरी बढ़ेगी, दोनों को परमानेंट खत्म नहीं किया जा सकता, एक घटेगी दूसरी बढ़ेगी, इसीलिए हमको दोनों के बीच में बैलेंस रखना होता है। वो आगे की कभी किसी दूसरी क्लास में हम लोग पढ़ेंगे, किसी दूसरे सेशन में कैसे बैलेंस रखते हैं, लेकिन ये देखिए आपने 0.01 से गए 0.05 तो टाइप 1 हो गई, 0.05 से 0.01 पर हाई चले गए तो टाइप 2 हो गई, इस तरीके से टाइप 1 टाइप 2 हो गई, ठीक है। दूसरा और एक समझिए कैसे होती है टाइप 1 टाइप 2 एरर। एक तो तरीका हुआ मैं लेवल गलत सेट कर लूं, दूसरा तरीका होता है कि मैं ये कंपेयर करना चाहता हूं कि क्या अमेरिकन मेल्स और इंडियन मेल्स की एवरेज हाइट में कोई डिफरेंस होता है, मैं ये जांचना चाहता हूं, ठीक है। ओके तो फैक्ट ये है कि दोनों की एवरेज हाइट में कोई सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है, दिस इज द फैक्ट। तो जो मैंने नल हाइपोथेसिस बनाई, there is no significant difference among average height of Indian males and American males, yeah, there is no significant difference among Indian males and American males in terms of height, ye actual mein true hai meri null hypothesis, fact yehi hai, theek hai। maine kya kiya ki jab data collect karna shuru kiya to maine 1000 Americans liye aur 1000 Indian males liye, तो अमेरिकन्स का डेटा है मेरे पास हाइट का, ओके। जब मैंने इंडियन मेल्स का डेटा लेना शुरू किया तो मैंने सारा का सारा डेटा दार्जिलिंग से ले लिया। दार्जिलिंग नाम सुना है ना आप लोगों ने? यस सर, यस सर। दार्जिलिंग गोरखा लैंड में, गोरखा एरिया में आता है, ओके। और नेचुरली इसमें कुछ नेगेटिव पॉजिटिव जैसा कॉन्सेप्ट नहीं है, नेचुरली गोरखा एरिया में मेल्स की हाइट कम होती है कंपैरेटिवली, बाकी इंडिया मास के मुकाबले आप देखें तो वहां की हाइट कम होती है, ओके, शॉर्ट हाइटेड लोग होते हैं, ठीक। अब मैंने चूंकि रिप्रेजेंटेशन के लिए गोरखा को ले लिया इंडियन रिप्रेजेंटेशन के लिए, तो सैंपलिंग एरर हो गई क्योंकि वो कंप्लीट एवरेज हाइट का तो रिप्रेजेंटेशन नहीं करते, और चूंकि उनकी हाइट कम होती है तो जब आप टी लगा के देखेंगे अमेरिकन और इनकी हाइट के मीन के बीच में, तो आप पाएंगे कि दोनों के बीच में सिग्निफिकेंट डिफरेंस मिलेगा क्योंकि वो शॉर्ट हाइटेड है, वो लॉन्ग हाइटेड है, तो आप क्या करेंगे नल हाइपोथेसिस को यहाँ क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। जो एक्चुअल में नल हाइपोथेसिस सही थी आपने गलत सैंपल की वजह से उसको रिजेक्ट कर दिया,
यस सर जब आप सही नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर देते हैं तो कौन सी एरर होती है टाइप 1 एरर गॉट इट यही दूसरे तरीके से भी आप गलत सैंपलिंग कर सकते हैं आपने सारा का सारा डेटा हरियाणा से ले लिया वहां एवरेज हाइट बाकी जगहों के मुकाबले थोड़ी ज्यादा है तब भी सिग्निफिकेंट डिफरेंस मिलेगा गलत सैंपलिंग की वजह से भी हाइपोथेसिस टेस्टिंग का डिसीजन गलत होता है इसलिए वहां भी एरर होती है तो टाइप 1 टाइप 2 होने का दूसरा रीजन ये है गॉट इट यस सर तीसरा और भी रीजन है टाइप 1 टाइप 2 एरर होने का तीसरा रीजन है आप ने ये बेटा जब आप हाइपोथेसिस बनाते हैं तो डायरेक्शनल नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस का नाम सुना है यस सर ओके जब आप डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बनाते हैं तो वन टेल टेस्टिंग होती है ये पता है ना जब आप नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बनाते हैं तो टू टेल टेस्टिंग होती है यस सर टेबल में जो वैल्यू देखते हैं वो वैल्यू अलग अलग हो जाती है Is it so or not? Yes, sir. Okay. ये जो मैंने values लिखी थी 2.58 and 1.96 ये two-tailed के लिए लिखी है. Yes or no? ये table की two-tailed values है. वहीं one-tailed अगर मुझे करना हो तो वैल्यू कितनी होती है 0.05 लेवल पर अब मैं लेवल चेंज नहीं कर रहा हूं ध्यान देना 0.05 पर फॉर टू टेल टेबल वैल्यू होती है 1.96 0.05 पर फॉर वन टेल टेबल वैल्यू होती है 1.65 या 68 क्या है करेक्ट वैल्यू चलो 65 मान लेते जब अगर मैंने अपनी हाइपोथेसिस बनाई देर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू ये कैसी है डायरेक्शनल नॉन डायरेक्शनल प्लीज रिपीट सर इंटरनेट की वजह से आवाज क्लियर नहीं आ रही है ओके जब मैंने अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस बनाई कि देर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू ये डायरेक्शनल है या नॉन डायरेक्शनल है सो डायरेक्शनल अच्छा नॉन डायरेक्शनल है हां सर क्योंकि इसमें ये नहीं बताया है कि बॉयज का स्पेसिफिकली गर्ल्स का कि कितनी ज्यादा है किसकी कम है सर डायरेक्शन में ये स्पेसिफिकली बताया होता है कि बॉयज की ज्यादा या गर्ल्स की ज्यादा अगर मैं ये हाइपोथेसिस बनाऊं कि गर्ल्स हैव हायर आईक्यू देन बॉयज यस सर यस सर दैट इज डायरेक्शनल सर ओके सेम सिचुएशन है सब सिचुएशन ठीक है जब मैं और मैंने ये मैंने टी निकाला और टी की वैल्यू आई कैलकुलेटेड इज 1.80 ये मेरा टी कैलकुलेटेड है जब मैंने अगर मैंने नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बनाई होगी तो मैं इस वैल्यू से कंपेयर करूंगा 1.96 से जब मैंने डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बनाई होगी तो मैं इससे कंपेयर करूंगा 1.65 से क्योंकि डायरेक्शनल हाइपोथेसिस में वन टेल टेस्टिंग हो जाती है उसका उसके पीछे स्टैटिस्टिकल रीजन है वो मैं फिर दोबारा कभी किसी और सेशन में आपको बताऊंगा नॉर्मल फॉर्म डिसाइड करती है इस बात कि हम 1.65 से कंपेयर करें या 1.96 से अगर आप कहें तो मैं एक लाइन में क्विकली बता दूं उस कॉन्सेप्ट को डिटेल नहीं बताऊंगा अगर किसी को किसी ने पढ़ रखा होगा आप पकड़ जाएंगे किताब में पढ़ेंगे समझ जाएंगे बताऊं एक लाइन में हिंट में कैसे होता है यस सर प्लीज ओके
ये 0.05 लेवल है, इसका मतलब 95% है ना? यस सर। ओके, नॉर्मल कर्व में 95% एरिया अगर मुझे मिडिल में रखना है तो ये जो बचा हुआ 5% होगा ये दोनों तरफ बटेगा ना, यहाँ और यहाँ 2.5% यहाँ, और ये टोटल होगा 95%, ऐसे ही होगा ना? This is called true tail estimate. You are using both the tails of NPC. आप कभी इसकी सिग्मा वैल्यू निकाल के देखना, आपको ये तो एप्लीकेशन पढ़े हैं ना एनपीसी के, आपको एरिया देखना है, सिग्मा वैल्यू निकालनी है, आप सिग्मा वैल्यू देखना इस सिचुएशन में, आपको मिलेगी सिग्मा वैल्यू 1.96, यहीं से आई है वैल्यू 1.96. ये जो आप ऊपर वैल्यू देखते हैं ना 1.96 टेबल वैल्यू टीम है, वो यहीं से आई है. ठीक है? Yes, sir. अगर मैं दूसरा काम कर दूं कि 95% एक तरफ कर दूं, मैंने कहा लड़कियां ज्यादा होती हैं लड़कों से होशियार, तो मैंने सब लड़कियों को इधर एक तरफ रख दिया, तो लड़कों को 95% एक तरफ, ये जो 5% अब एक तरफ आ जाएगा, ये 5%. अब आप इसकी वैल्यू सिग्मा वैल्यू, ये वैल्यू आएगी 1.65. ठीक है, ये इसको कहते हैं वन टेल टेस्टिंग. डायरेक्शनल में डिसीजन मेकिंग 1.65 पर हो, नॉन डायरेक्शनल में 1.96 पर हो. गॉट इट? इसको बोलते हैं रिजेक्शन एरिया, बाहर वाला जो है. ठीक है, अब मैं जरा दोनों को एक ही जगह बना रहा हूं, ये वाला. तो यहां था 1.65, यहां है 1.96, ये है रिजेक्शन एरिया. इधर से जब चलेंगे मीन से तो रिजेक्शन एरिया किस में पहले पड़ेगा, 1.65 पहले पड़ेगा या 1.96? 1.65 पहले पड़ेगा रिजेक्शन एरिया, पहले जल्दी शुरू हो जाएगा रिजेक्शन. इसी से कॉन्सेप्ट है वो जुड़ा हुआ वन टेल टू टेल का, आप इसको पढ़ना किताब में थोड़ा मिल जाएगा, मैं किसी और सेशन में बात करेंगे. वापस आइए जरा इसी मुद्दे पर, जब मैंने कहा कि मेरी कैलकुलेटेड वैल्यू है 1.80, तो 1.80 का क्या होगा? अगर मैंने टू टेल्ड बनाई है तो नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट होगी या नहीं होगी? रिजेक्ट. रिजेक्ट होगी? यस सर. यस सर. ये मुझको 1.96 लेवल वैल्यू, 1.96 कैलकुलेटेड वैल्यू, 1.80 नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट होगी या नहीं होगी? एक्सेप्ट होगी. क्या करें अमन जो, लाउडर कहिए. एक्सेप्ट होगी. यस सर. एक्सेप्टेड. एक्सेप्टेड यानी कि नॉट रिजेक्टेड ना? यस सर. यस सर. ओके, नॉट रिजेक्टेड. तो टू टेल्ड के केस में नॉट रिजेक्टेड, इसका मतलब मेरी नल हाइपोथेसिस सही रही होगी, इसलिए तो मैंने रिजेक्ट नहीं किया. ठीक, अब मैंने क्या किया, अपनी अल्टरनेट रिसर्च हाइपोथेसिस को डायरेक्शनल बना, डायरेक्शनल बनाया तो कंपेयर किससे होगा? 1.65 से. 1.65 क्या होगा, कैलकुलेटेड वैल्यू वही है. अब क्या होगा वन टेल्ड में? रिजेक्ट हो जाएगी. अब तो रिजेक्ट हो जाएगी. यस सर. रिजेक्टेड. वही नल हाइपोथेसिस जो सही थी और मैंने रिजेक्ट नहीं किया था, मैंने डायरेक्शन बदल के रिजेक्ट कर दिया. तो जब आपकी नल हाइपोथेसिस ट्रू हो और आप रिजेक्ट कर दें, कौन सी एरर हुई? सर टाइप वन. टाइप वन एरर.
सर टाइप वन अगर नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बना लें तो टाइप वन एरर करते हैं. Got it? Yes, sir. वाइस वर्सा अब इसी केस को आप उल्टा करके देखेंगे तो जब आप डायरेक्शनल की जगह नॉन डायरेक्शनल बना लें तो टाइप टू करने लगेंगे. Got it? Yes, sir. तो ये तीसरा रीजन है जिस तरीके से आप टाइप वन और टाइप टू करते हैं. इलाज क्या है इसका? डायरेक्शनल बनेगी हाइपोथेसिस या नॉन डायरेक्शनल बनेगी ये हमको अपनी मर्जी से तय नहीं करना होता है. हाइपोथेसिस का जब आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा तो आपने पाया होगा उसमें एक स्टेटमेंट कहा जाता है कि हाइपोथेसिस इज एन एकेडमिक गेस नॉट अ वाइल्ड हंच. जॉन डब्ल्यू बेस्ट ने लिखा है इस लाइन पर चैप्टर वन में. एकेडमिक गेस नॉट अ वाइल्ड हंच तुक्का नहीं है अकादमिक अनुमान है. अकादमिक अनुमान का मतलब क्या है? इट इज बेस्ड ऑन योर रिव्यू योर लिटरेचर व्हाट इज इंडिकेटेड बाय योर रिव्यू. तो अगर डायरेक्शनल डिसाइडेड हो रही है तभी हमको डायरेक्शनल बनाना चाहिए क्योंकि डायरेक्शनल बनाने में टाइप वन एरर हो जाता है. अगर नॉन डायरेक्शनल बनानी थी और मैंने डायरेक्शनल बना ली तो टाइप वन एरर हुई अभी आपने देखा. तो हाइपोथेसिस जैसी जरूरत है डायरेक्शनल या नॉन डायरेक्शनल उसको वही बनाना चाहिए. ऐसा नहीं कि मैं कोई भी बना लूं. ठीक है sir. और राज की एक बात बताता हूं एजुकेशनल रिसर्च में मैक्सिमम टाइम नॉन डायरेक्शनल की कंडीशन होती है. बहुत गिनी चुनी सिचुएशंस होती हैं जिनमें डायरेक्शनल बनाने की नौबत आती है. जैसे आप पढ़ते हैं ना टी टेस्ट में बहुत सारे डिजाइन कोरिलेटेड ग्रुप अनकोरिलेटेड ग्रुप ग्रुप मैच बाय पेयर्स ऐसे करके उसमें डिजाइन आप पढ़ते हैं एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में सिंगल ग्रुप प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट डिजाइन वो जो होती है वहां हम कॉमनली डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बनाते हैं. जैसे योग से एंजाइटी घटती है क्या ये मैं जांचना चाहता हूं तो मैंने एक ग्रुप लिया उनकी एंजाइटी नापी उनको 2 महीने तक योग कराया फिर उनकी एंजाइटी नापी. सिंगल ग्रुप प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट डिजाइन यहाँ डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बनाते हैं. ओके जहां डायरेक्शनल की जरूरत हो वहीं डायरेक्शनल हाइपोथेसिस को बनानी चाहिए अदरवाइज हम एरर करेंगे. जहां डायरेक्शनल की जरूरत है अगर मैं वहां नॉन डायरेक्शनल बना दूंगा तो टाइप टू एरर करूंगा. तो जहां जैसी जरूरत है हमको वो एरर बनानी चाहिए. अब आप कई बार कंफ्यूज हो कि समझ में नहीं आ रहा है क्लियर ही नहीं हो पा रहा है कि यहाँ दोनों बन सकते हैं ऐसी कोई सिचुएशन आए तब आपको कौन सी बनानी चाहिए. इसके लिए आपको ये डिसाइड करना होगा कि आपके रिसर्च में टाइप वन ज्यादा खतरनाक है या टाइप टू. कौन सी जब मैंने कहा कि टाइप वन या टाइप टू में से कोई एक तो होगी ही तो कौन सी ज्यादा होने का हम टॉलरेट कर सकते हैं कौन सी नहीं ये मुझको डिसाइड करना चाहिए कि किस एरर से क्या परिणाम मिलेंगे मेरी रिसर्च के कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं. अकॉर्डिंगली वी डिसाइड. अगर आप गूगल पे ढूंढें तो गूगल पे आप पूछिए विच एरर इज मोर डेंजरस टाइप वन और टाइप टू वो एक आंसर आपको देगा टाइप वन. ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें गूगल अभी कम पढ़ा लिखा है. ओके विच एरर इज मोर डेंजरस यू कैन नॉट जनरलाइज इट इट डिपेंड्स ऑन योर कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ योर रिसर्च. इन सम केसेस टाइप वन इज मोर डेंजरस इन सम केसेस टाइप टू इज मोर डेंजरस. क्या होगा रिजल्ट टाइप वन टाइप टू होने को अकॉर्डिंगली हमको लेवल डिसाइड करना चाहिए कि हम इस लेवल पर जाएंगे. ओके दीज आर टाइप वन टाइप टू एरर. कैसे टाइप वन और टाइप टू अलग अलग डिसाइड खतरनाक हो सकती है कैसे रिजल्ट का कॉन्सिक्वेंस डिसाइड करते हैं अगर आप कहें तो 2 मिनट और लगेंगे. मैं आपको एक इंटरेस्टिंग पिक्चर दिखाता हूँ. मैडम राणा बताए मुझे मैं दिखाऊँ. मैडम इजाजत है अभी 5 मिनट और लगेंगे. यस सर मुझे 1 मिनट के लिए जरा मुझे इरादा नहीं था उसको दिखाने का. मुझे 1 मिनट अपने फोल्डर में ढूंढ लेने दीजिए. ओके आसानी से भी मिल जाएगा ज्यादा टाइम नहीं लगेगा. तब तक आप कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं. यस मोनिका मैम भारती मैम डॉक्टर भारती टंडन. Sir, I think the lesson was the whole session was such a captivating session.
we do not have much of the questions. In between, students did ask questions for the query. But it was so interesting that everybody is glued to the laptop and writing down the notes. I think so much is going on in the brain, the information that we're getting. So thank you so much. थैंक यू भारती मैडम, इतनी बढ़िया बात है। आपने कैसे देखा कि सब लैपटॉप से चिपके हुए हैं, मैं तो देख नहीं पा रहा हूँ। सर हमें स्टूडेंट्स के इंटरेक्शन से पता चलता है सर, जब वो कह रहे हैं कि आप आगे बताएं तो दे आर यू नो वॉलंटरीली सेइंग कि बताइए बताइए, एंड दे आर रिस्पोंडिंग टू योर क्वेरीज टू योर क्वेश्चंस आल्सो सर, सो दैट मींस दे आर लर्निंग एंड वी आल्सो लर्नड सो मेनी थिंग्स फ्रॉम यू, सो इट वाज अ वंडरफुल सेशन। थैंक यू सो मच सर। तो पार्टिसिपेंट्स अब आपको पिक्चर दिख रही है ये वाली? यस सर। ओके इंटरेस्टिंग है, ये है पिक्चर? यस सर। देखिए फर्स्ट केस में एक कैंडिडेट गया है डॉक्टर के पास, मेल, और उसने डॉक्टर ने कहा यू आर प्रेग्नेंट। ठीक, कभी अरा ये भी पिक्चर गायब हो गई होगी आपको, हो गई ना? यस सर। ओके कोई दिक्कत नहीं, मैं दिखाऊंगा उसको दोबारा। डॉक्टर के पास कोई पेशेंट जाता है, वहां भी तो हाइपोथेसिस टेस्टिंग का ही चलता है। डॉक्टर ने कहा डॉक यू आर प्रेग्नेंट, समबडी इज प्रेग्नेंट, दिस इज रिसर्च हाइपोथेसिस, समबडी इज नॉट प्रेग्नेंट, दिस इज नल हाइपोथेसिस। ओके तो जब व्यक्ति पहुंचा, मेल पहुंचा है डॉक्टर के पास में, तो हाइपोथेसिस क्या है? दैट मेल इज प्रेग्नेंट। नल हाइपोथेसिस क्या है? मेल इज नॉट प्रेग्नेंट। इस केस में नल हाइपोथेसिस नेचुरली ट्रू है। यस सर, यस सर। यहां पर जो हाइपोथेसिस है वो रॉन्ग है, प्रेग्नेंट वाला? यस सर, यस सर। डॉक्टर ने, लेकिन डॉक्टर ने डिसीजन लिया और उसको रिटेन कर लिया, यू आर प्रेग्नेंट को, नल हाइपोथेसिस को रिटेन कर लिया और नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दिया, जो कि ट्रू थी। ओके, यू आर प्रेग्नेंट को उसने रिटेन कर लिया और कहा अब इस केस में क्या होगा, जब आपने राइट नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दिया तो कौन सी एरर होती है? टाइप 1 एरर। तो यहां पे नल हाइपोथेसिस राइट थी मेल के केस में, यू आर नॉट प्रेग्नेंट, डॉक्टर ने उसको रिजेक्ट किया, रिसर्च हाइपोथेसिस को रिटेन किया, रिसर्च हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लिया और कहा कि यू आर प्रेग्नेंट। जब उसने गलत नल हाइपोथेसिस को, वो सही नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दिया तो टाइप 1 एरर हुई। अब इसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा? ये जो मेल है जिसने डॉक्टर को कहा, जिससे डॉक्टर ने कहा कि तुम प्रेग्नेंट हो, ये क्या करेगा? ज्यादा से ज्यादा या तो किसी दूसरे डॉक्टर के पास जाएगा दिखाने के लिए, चलो नहीं भी जाता है तो 9 महीने सावधानी बरतेगा, धीरे से चलेगा, वजन नहीं उठाएगा, यही सब होगा ना, ये मानते हुए कि प्रेग्नेंट है। 5-6 महीने में 8 महीने में जब पता चल जाएगा कि प्रेग्नेंट नहीं तो बात खत्म हो गई, कोई रिस्क नहीं है इसमें। लेकिन जरा दूसरे केस में देखिए, टाइप 2 एरर जहां हुई है, जहां डॉक्टर ने ये दिख विजिबली प्रेग्नेंट है लेडी, यहां इसके केस में नल हाइपोथेसिस ट्रू है, यू आर नॉट प्रेग्नेंट, नल हाइपोथेसिस रॉन्ग है, लेकिन उस रॉन्ग नल हाइपोथेसिस को इसने रिजेक्ट, वो रिटेन कर लिया, यू आर नॉट प्रेग्नेंट लेडी के केस में, तो कौन सी एरर हुई? टाइप 2 एरर। जब आपने रॉन्ग को रिटेन कर लिया, अब इससे क्या होगा कि लेडी बाहर जाएगी और चूंकि डॉक्टर ने कह दिया यू आर नॉट प्रेग्नेंट, तो अपना वजन उठाएगी, घूमेगी, कूदेगी, जिससे रिस्क क्या होगा? बेबी का, यस, बेबी की लाइफ के लिए थ्रेट। यहां किस में कॉन्सिक्वेंस ज्यादा खतरनाक है, मेल के केस में, फीमेल के केस में? फीमेल के केस में। कौन सी एरर हो रही है ज्यादा?
टाइप 2 एरर इस सिचुएशन में आपको टाइप 1 आप टॉलरेट कर सकते हैं, टाइप 2 नहीं कर सकते। यस सर। ओके, एक और चीज दिखाता हूं मैं आपको। मेरी स्क्रीन दिख रही है आपको? यस सर। इसमें मैं एक गूगल में एक टैब खोलता हूं। Which error is more dangerous? Type 1 or type 2? Line padhiye. Therefore, type 1 errors are generally considered more serious than type 2 errors. Got it? Yes, sir. इसलिए मैंने कहा इसको generalize नहीं कर सकते आप। ये डिपेंड करता है कि आपकी कॉन्सिक्वेंसेस क्या है। मेडिकल साइंसेज में टेबलेट चेक करते समय अच्छा लेवल आपको कितना रखना चाहिए, 0.05 या 0.01, ये भी आपके रिसर्च के कॉन्सिक्वेंसेस से डिसाइड होता है। जैसे मेडिकल साइंस में आपको टेबलेट टेस्ट करना चाहते हैं, वहां आप 0.05 लेवल नहीं कर सकते, तो हमें से 5 लोग मर जाएंगे, उतना भी टेबलेट आप नहीं कर सकते। एजुकेशनल रिसर्च में आप 0.05 आसानी से रख लेते हैं, क्योंकि 100 में से 95 बच्चे भी अगर सीख गए कौन सा मेथड ज्यादा इफेक्टिव है, अगर 95% भी इफेक्टिव है तो भी चलेगा, इवन 90% भी इफेक्टिव है तो चलेगा। गॉट इट? यस सर। रिसर्च के कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, अकॉर्डिंगली आप लेवल डिसाइड करते हैं, अकॉर्डिंगली आप टाइप 1 टाइप 2 टॉलरेट करना डिसाइड करते हैं। तो ये जो टाइप 1 टाइप 2 होने के आपके सिचुएशंस हैं कि लेवल क्या रखा है आपने, डायरेक्शन क्या रखी है, सैंपलिंग कैसे की है, ये सारी चीजें आपके टाइप 1 टाइप 2 से रिलेटेड हैं। आई थिंक अभी आज के लिए बहुत हो गया, ओवरड्यूज हो जाएगा मामला। अभी वो जो मैं स्टैंडर्ड एरर ऑफ डिफरेंस सिग्मा डी बात कर रहा था, कभी किसी और सेशन में आपसे बात करेंगे। अदरवाइज आई वुड रिकमेंड गैरेट को पढ़िए जरा, गैरेट में वो कॉन्सेप्ट शॉर्ट में एक जगह दिया हुआ है, हेडिंग के बिना दिया हुआ है टी वाले चैप्टर में, वहां से आप कुछ कर पाएंगे, एक हाइपोथेटिकल क्विज बना के सोचिएगा। तो दिस वॉज ऑल अबाउट टुडे सेशन फ्रॉम माई साइड। If any questions from your side, then you are most welcome. If no questions, then thank you, MICR College of Education, Dr. Rana. And, okay, sir. Let me thank, sir. Thank you, everyone. Okay, sir. Yes, sir. Sir, I deem it my proud privilege to propose formal vote of thanks on behalf of Center for Education Research, MIER. My deep regards and thanks to Professor Kaushal Kishore, Haddon Dean, School of Education, Central University of South Bihar, who has been an accomplished teacher and acclaimed researcher for deliberating on a very pertinent topic, that is various errors in educational research. I am indeed grateful to you, sir, for sparing time from your busy schedule to be with us and deliberate on the said topic. I am sure that everyone has now become more thoughtful regarding the concept of errors while conducting their research work. My very special thanks to the esteemed principal, Dr. Adit Gupta, in absentia, who has been instrumental in encouraging the research-related activities in the college. I thank sir for providing all the logistics support. I would like to extend my sincere thanks to Dr. Moolra Sharma, head PG department, and Dr. Ronika Sharma, head UG department, MIER College of Education, for providing moral support in organizing this event. I am thankful to Dr. Bharti and Dr. Monica Bajaj, members CER, for their valuable inputs. I am indeed grateful to all my colleagues, Dr. Bindu, Mrs. Saika, Mrs. Ruchika, Mr. Rajan, Mr. Naveen, and Madam Isha for executing their duties in time. Lastly, I thank everyone from teaching and non-teaching staff and students from PG department for being patient listeners and making the lecture interactive. And especially, sir, one thing I want to say that actually today was a working day,
But due to some reason on the eve of Eid holiday, it was scheduled to be yesterday and today is a holiday, and still students have attended and faculty members also have attended, and the lecture was very, very fruitful. I am really thankful to you, sir, and we look forward for your more interactions, and you will be associated with us in more deliberations also. Thank you so much, sir. Thank you.